Dear participants and students and members of our online forum Teacher Educators for Social Service, आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हमारी जो व्याख्यान श्रृंखला है उसका नवा व्याख्यान है। उस व्याख्यान श्रृंखला के अंतर्गत आज का विषय है गुणवत्ता व गतिशीलता के आधार। और हमारे साथ आज उपस्थित हैं, हम सभी का सौभाग्य है, देश के ही नहीं पूरे विश्व में आपका सर का नाम है, ख्याति लब्ध शिक्षाविद आदरणीय पद्मश्री जगमोहन सिंह राजपूत सर। आप शिक्षक हैं, शिक्षक प्रशिक्षक हैं, शैक्षिक प्रशासक हैं, शिक्षा सलाहकार रहे, आप विद्वान हैं, आप चिंतक के रूप में लगातार लेखन का कार्य कर रहे हैं, आप लेखक भी हैं सर। और शिक्षा में अगर हम सुधारों की बात करें तो बहुत सारे कार्य सर ने किए हैं। हमारे बीच आज सर को हम पाकर बहुत प्रसन्न हैं व्यक्तिगत रूप से, और ये हमारा सौभाग्य है। सर, मैं व्यक्तिगत रूप से और इस वर्चुअल मंच पर आपका हार्दिक स्वागत करता हूं, अभिनंदन करता हूं, आपके चरणों में अपना प्रणाम निवेदित करता हूं। पंडित मदन मोहन मालवीय जी जो काशी हिंदू विश्वविद्यालय के संस्थापक हैं, उनके नाम से श्रृंखला अनवरत चल रही है। उनका एक अमृत वचन मैं व्याख्यान के आरंभ में बच्चों के लिए जो विद्यार्थी जुड़ते हैं मैं अक्सर कहता हूँ, उनका एक अमृत वचन है, सभी कार्यों में शीलवान बनो, शील ही से मनुष्य मनुष्य बनता है, शीलम परम भूषणम, शील ही पुरुष का सबसे उत्तम भूषण है। ये सभी विद्यार्थियों के लिए है उनका ये मैसेज। क्षमा प्रार्थी हूँ, नेटवर्क की वजह से बीच में फ्लक्चुएशन हो रहा है, इस वजह से अभी आधा मिनट के लिए मैं स्क्रीन से हट गया था। व्याख्यान शुरू करने से पहले, क्योंकि बहुत सारे विद्यार्थी हमारे जुड़े हैं इस मंच से, सर का एक सर के बारे में, सर ने क्या किया है, सर क्या कर रहे हैं, एक परिचय हम उन सब विद्यार्थियों के लिए जो शिक्षा से शिक्षा से नए जुड़े हैं। हालांकि सर को आपने विभिन्न न्यूज चैनल्स पे अक्सर सुना होगा शिक्षा के संबंध में विचार रखते हुए, और विभिन्न प्रतिष्ठित समाचार पत्रों में सर को आपने, सर के लेखों को भी आपने पढ़ा है। फिर भी मेरा एक दायित्व है कि मैं आप सभी विद्यार्थियों के समक्ष इस मंच पर सर का परिचय रखूं। प्रोफेसर जे एस राजपूत from Hardoi, Uttar Pradesh, is known for his contributions in reform in school education and teacher education. His research publications in physics earned him professorship at the age of 31 years in the NCERT. मात्र 31 वर्ष की आयु में सर प्रोफेसर बने, बहुत युवा प्रोफेसर। The assignments held by him include principal of the Regional Institute of Education, Bhopal, from 1977 to 1988, joint educational advisor, Ministry of Human Resource Development, Government of India, from 1989 to 1994, chairman, National Council for Teacher Education, NCTE, from 1994 to 1999, and the director of the NCERT from 1999 to 2004. Though a professor of physics, he is known for regulating the B.Ed. correspondence courses as the first chairperson of the NCTE, and for starting the innovative 2-year B.Ed. course.
He has published research papers in several specialized areas in education, guided doctoral level researches, and has authored several books. Both in Hindi and English. After demitting office in July 2004, Professor Rajput devotes his time to writing, lecturing, and consulting on educational aspect. He strongly pleads for the regeneration of the culture of acceptance of otherness and the need for values in education in his writings and lectures. He has recently completed the project aimed at achieving religious amity through education and his edited book, Education of Muslims in India, which was released by the Honorable Prime Minister of India, Sri Narendra Modi, on June 15, 2015. Professor Rajput is recipient of the prestigious the Jan Amos Comenius Medal of UNESCO, Maharishi Vedvyas National Award for Government of Madhya Pradesh, and Pandit Madan Mohan Malvi Award from the Kendriya Hindi Sansthan, Government of India, Agra. He also received the Padam Shri Samman of Government India in 2015. Presently, he is the Indian representative on the executive board of UNESCO since in March 2018 for 4 years. In November 2018, he was elected chairman governing board of the Mahatma Gandhi Institute of Education for Peace and Sustainable Development, MGIEP, a category 1 UNESCO institute. कुछ पुस्तकें हैं सर की जो बहुत ही महत्वपूर्ण है, आप सभी विद्यार्थी हैं क्योंकि शिक्षक हैं, पढ़ रहे हैं, उनका आज जिक्र किया जाना बहुत ही जरूरी है, आप लोग नोट भी कर सकते हैं, जिन्होंने एजुकेशन में वाकई में एक रिफॉर्म लाया उस पीरियड में, इंसाइक्लोपीडिया ऑफ इंडियन एजुकेशन, ये 2 वॉल्यूम में है, एजुकेशन इन ए चेंजिंग वर्ल्ड, फैलेसीज एंड फोर्सेस, कंटेम्पररी कंसर्न्स इन एजुकेशन, Universalization of elementary education, role of teacher education, and teacher education in India. इन पुस्तकों को आप लोग जरूर खोजें और पढ़ें। सर से मेरा व्यक्तिगत मुझे ये सौभाग्य रहा सर की काशी की यात्राओं में कुछ यात्राओं में मुझे आतिथ्य का अवसर मिला और उस दौरान मैंने बहुत चीजें सीखी। एक महत्वपूर्ण बात मुझे हमेशा याद रहती है। सर ने कहा कि जब गांधी जी के समय में लोग आश्चर्यचकित रहते थे कि गांधी जी के विचार आम जनमानस तक कैसे पहुंचते हैं, इस पर जब शोध कराया, जब चीजों को पता किया, तो ये मालूम चला कि वो संचार के माध्यम कम होने के बावजूद भी शिक्षक एक बहुत बड़े माध्यम थे उनके उनके विचारों को जनमानस तक पहुंचाने का। ऐसे जाने कितने विचार जब सर से बात करने का मौका मिलता है, सर को सुनने का मौका मिलता है, सबके आर्टिकल पढ़ने का मौका मिलता है, तो प्रेरणा मिलती है। सर हम सभी आप आज आपको इस मंच पर पाकर बहुत ही प्रसन्न हैं। आपके ज्ञान के भंडार से, अनुभव के विस्तृत भंडार से हम सभी विद्यार्थियों को, हम सभी शिक्षकों को, हम सभी शिक्षक प्रशिक्षकों को और शैक्षिक प्रशासकों को आपका आपके जो विचार हैं, चाहे लिखित रूप से या मौखिक रूप से, पूरे समाज समाज को दिशा निर्देश प्रदान करते हैं। और समाज का एक महत्वपूर्ण अंग है शिक्षा, तो शिक्षा के सभी आयाम, सभी अंग, सभी कारक आपके विचारों से प्रभावित होते आ रहे हैं और आज भी हो रहे हैं। सर मेरा सर एक निवेदन आपसे है, 1 मिनट का सर समय लूंगा आज के लेक्चर से पहले। हमारे इस ऑनलाइन फोरम में लगभग 50 से लोग जुड़े हैं, युवा इस पूरी एक टीम है जो कार्यक्रमों को आयोजित कर रहे हैं। सर छोटी छोटी सेवाएं हम विद्यार्थियों के लिए लाते रहते हैं, जैसे लेक्चर ऑन डिमांड सर सर्विस है, सर उसके अंतर्गत हम बीएड का एमएड का जो पाठ्यक्रम है उसके लिए बच्चों से टॉपिक पूछते हैं जहां कठिनाई हो रही है, और रिसोर्स पर्सन के माध्यम से सर हम लेक्चर अरेंज कर रहे हैं, 15 लेक्चर उसमें हो चुके हैं। पंडित मदन मोहन
मालवीय के नाम से श्रृंखला सर ये हम कर रहे हैं, इसमें भी आज नौवां लेक्चर है। इसमें हम वरिष्ठ शिक्षाविदों के विचार पूरी कम्युनिटी को गाइड करने के लिए सर अरेंज करते हैं वीकेंड पर। हमने सर एक आंसर ऑन डिमांड सर्विस भी सर शुरू कर रखी है। हम क्वेश्चंस इनवाइट करते हैं बच्चों के, स्पेसिफिक क्वेश्चंस, कुछ भी क्वेश्चंस हो गूगल फॉर्म के माध्यम से हमारे पास आते हैं, उनके उत्तर को सर हम तैयार करते हैं, विशेषज्ञों के माध्यम से जांच करवा के बच्चे को हम डिलीवर करते हैं। गाइडेंस एंड काउंसलिंग सर्विस भी सर हमारे ऑनलाइन फोरम ने शुरू की है। बच्चों की जो पर्सनल इश्यूज हैं, इमोशनल इश्यूज हैं, एजुकेशन के इश्यूज हैं, कैरियर रिलेटेड इश्यूज हैं, वो हमें सर लिखते हैं, हम विशेषज्ञों की मदद से, काउंसलर की मदद से उनकी मदद करने की कोशिश कर रहे हैं। सारा सर काम ऑनलाइन टूल्स का उपयोग करके हम कर रहे हैं। हमने सर फ्री कोचिंग की भी शुरुआत कर दी है यूजीसी नेट एजुकेशन के लिए और सीटेट के लिए हमने फ्री कोचिंग शुरू कर दी है। सर हमने सर एक रिसर्च एंड पब्लिकेशन यूनिट भी अपनी बनाई है जिसमें देश के लगभग 50 लोगों ने इंटरेस्ट शो किया है कि हम एजुकेशन के मुद्दों पर आपका सहयोग करेंगे, रिसर्च करने में, सर्वे करने में। ऐसे लोग सर हमारे साथ जुड़ करके एक निस्वार्थ भाव से वॉलंटियर करके, कोई पैसा सर हम किसी से नहीं लेते हैं, बच्चों से न किसी को कोई रेमुनरेशन देते हैं, सहयोग की भावना से, निस्वार्थ भावना से ये कार्यक्रम सर चल रहा है। हमने एक सर नया लोगो डिजाइन किया है, एक नया मोटो सर अपनी ऑनलाइन फोरम का बनाया है। इस परिवार का जिसकी संख्या सर आज लगभग 70,000 के आसपास हो गई है, लोग महीने में, सप्ताह में, एक घंटा जिसके पास जितना समय होता है वो देते हैं, तो ये कारवा सर आगे बढ़ रहा है। पिछले पैंडेमिक के लॉकडाउन में सर आपका आशीर्वाद मुझे और पूरे इस परिवार के विद्यार्थियों को मिला था। आपको सुना था लोगों ने सर, बहुत अच्छा सबने फीडबैक दिया था कि हमको राजपूत सर को सुनने को मिला है, हम इस ग्रामीण क्षेत्र से हैं, ये मेरा सौभाग्य है इस मंच से जुड़कर के उनको सुनने को मिलता है। हालांकि समाचार पत्रों में सर के विचार हम पढ़ते हैं, लेकिन लाइव सुनने का मौका इस मंच से मिला, सर को फिर से बुलाइए। तो एक मिनट सर समय लूंगा, आपकी अनुमति होगी, मैं इलेक्ट्रॉनिकली रिलीज करूंगा अपना लोगो सर यहीं स्क्रीन पर आपकी अनुमति से, और आप आशीर्वचन के रूप में सर एक शब्द कहेंगे तो हम सबको एक प्रोत्साहन मिलेगा। सर अनुमति दें, उसको हम आज पहली बार मंच पे रिलीज करने जा रहे हैं। मुझे इस संबंध में सुनकर बहुत अच्छा लग रहा है कि आपने उन चीजों की तरफ ध्यान दिया है, आपने, आपके साथियों ने, और मेरे जैसे व्यक्ति को लगेगा कि ये गतिविधियां जितनी बढ़ेंगी उतना ही हम गुणवत्ता की तरफ और अध्यापक को उसका कर्तव्य बोध से अवगत कराने में उसकी सहायता करेंगे। जो नए लोग शिक्षा जगत में आ रहे हैं उनको सबसे बड़ी आवश्यकता है कि वो महसूस करें कि वे भारत के भविष्य के निर्माता हैं, और इसलिए मुझे बड़ी प्रसन्नता है कि इस लोगो के अनावरण के समय मैं इससे जुड़ा हुआ हूँ। मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं, और ये गतिशीलता जो आपने प्रारंभ की है, जो निश्चित रूप से सृजनात्मकता को और जिज्ञासा को बढ़ाएगी, वैचारिकता को बढ़ाएगी, विचारों को बढ़ाएगी, उनके सोचने की क्षमता और संकल्पना शक्ति को बढ़ाएगी। मैं तो इन्हीं चीज़ों पर अक्सर विचार विमर्श करता हूँ सभी लोगों से, और मुझे दिखाई दे रहा है कि जो कार्यक्रम आपने बताए हैं वे इसी दिशा में हैं, इसी को बढ़ाएंगे। मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं, और मैं चाहता हूँ कि इससे जितने भी लोग जुड़े हैं सभी स्वस्थ रहें, सक्रिय बने रहें, और अपने उत्तरदायित्व बोध को कभी कमजोर ना हो ले। बहुत बहुत शुभकामना जी सर आपको, आपसे समीचीन व्यक्ति, आपके, आप जैसा उपयुक्त व्यक्ति हमारे इस लोगों के लिए सर कोई नहीं था। हमारे इस लोग में सर दो हाथ है लोगों में जो सेवा को परिलक्षित कर रहे हैं। लर्न, टीच एंड ट्रांसफॉर्म, ये हमारा मोटो है। हम पहले सीखेंगे, फिर सिखाने की कोशिश करेंगे, और एक बदलाव जो संभव है सामूहिक प्रयास से उसको करने की कोशिश करेंगे। सर आपका अनुभव भारतीयों के लिए ही नहीं अपितु विश्व के बहुत सारी संस्थाएं हैं उनके लिए भी अत्यंत महत्वपूर्ण है। आपने सर आज हमारे इस लोगों के रिलीज करने में आशीर्वचन कहे हैं, हमें इससे बहुत प्रेरणा मिली है सर, और हम हमेशा आपके विचारों से ऊर्जा लेकर, प्रेरणा लेकर अपने कार्यों को आगे बढ़ाएंगे। और विलंब न करते हुए सर मैं मंच पर आपको आज के महत्वपूर्ण व्याख्यान के लिए आमंत्रित करता हूं। आप सर सादर आमंत्रित हैं। डॉक्टर सोमू सिंह और जितने भी लोग मुझे सुन रहे हैं सभी को मेरी शुभकामनाएं, और आज का प्रारंभ बहुत अच्छा हुआ। इतनी गतिविधियां आप सब लोग मिलकर कर रहे हैं, इससे अच्छा मेरे लिए क्या हो सकता है।
इससे मुझे बड़ी प्रसन्नता है और मैं आशा करता हूँ कि ये गतिविधियाँ लगातार आगे बढ़ती रहेंगी। बात लोगों से शुरू हुई है, मैं भी यहीं से शुरू करता हूँ। मैं इलाहाबाद विश्वविद्यालय में पढ़ा हूँ, वहाँ के लोगों का अर्थ है जितनी शाखाएं उतने पेड़, जितने अध्यापक हैं उतने ही और अध्यापक हैं उसके बड़ी संख्या में, जितनी शाखाएं हैं, जो भी आता है नया बनकर आता है, नहीं जानता है कि शिक्षक प्रशिक्षित क्या होता है, लेकिन जब निकलता है तो पूर्ण रूप से एक प्रशिक्षित शिक्षक होकर जो अंतर मन से ये महसूस करे कि मैं अध्यापक बन रहा हूँ और मेरे लिए इससे अच्छा विकल्प और कोई था ही नहीं, क्योंकि जो सेवा शब्द आपने इसमें शामिल किया है अपने कार्यक्रमों में, वही सबसे महत्वपूर्ण। यदि अध्यापक को ये लग जाए कि भारत के भविष्य का निर्माण विधानसभाओं में, संसद में नहीं होता है, वो देश के प्राथमिक शालाओं में होता है, और वहां का अध्यापक ही देश की गुणवत्ता को निर्धारित करता है, देश के आचरण को निर्धारित करता है, आपस के सद्भाव को निर्धारित करता है, और वही भविष्य का निर्माता। मैं जब बात करता हूं तो बार बार गांधी जी को मैं याद करता हूं। उन्होंने लिखा कि मेरी माँ ने कहा था, और गांधी जी एक जगह अपनी माँ को कहा, मेरी अनपढ़ किंतु समझदार, माय इलिटरेट बट वाइज मदर, कहीं और लिखा है लेकिन माँ के लिए रेफरेंस है। उस माँ के प्रति कितना सम्मान था। मेरी माँ ने कहा था कि यदि तुम अपने जीवन में किसी एक का जीवन संवार सकते हो या बचा सकते हो तो तुम्हारा जीवन सफल माना जाए। आप अध्यापक हैं या अध्यापक बनेंगे तो ये सोचिए कि आपके सामने तो सैकड़ों हजारों का जीवन बनाने का और संवारने का अवसर होगा, तब आपके जीवन की सफलता कितनी महत्वपूर्ण बन जाएगी और कितनी आत्मतुष्टि आपको देनी चाहिए यदि आपका आचरण और आपकी प्रतिबद्धता एक अध्यापक के नाते पूरी तरह से विकसित हो सके। एनसीटी से सभी लोग परिचित हैं। एनसीटी का लोगो बनाने के लिए मैंने बहुत से विद्वानों से चर्चा की और वो इस समय आपके लोगों के संदर्भ में बताते हुए मैं कह रहा हूं, मुझे अच्छा लग रहा है। और मैंने कहा कि मैं एक ऐसा चाहता हूं जिसमें अध्यापक के कर्तव्य भी आ जाएं, उसके उत्तरदायित्व आ जाएं, उससे अपेक्षाएं भी आ जाएं, जो कुछ आ सके सब आ जाए। बहुत से विद्वानों से मैं मिला और उन्होंने मेरी बड़ी मदद की, मेरी समझ बढ़ाने में मदद की। मैं जब भी जाता था किसी के पास तो अपनी नोटबुक और कलम लेकर ही जाता था और कभी बिना कुछ उसे लिए वापस नहीं आया। मुझे जो सूत्र वाक्य मिला है जिसमें आप से कुछ लोगों ने ध्यान दिया होगा, वो वाक्य है गुरुर गुरुतमो धामा। महाभारत के शांति पर्व से लिया गया ये अंश है एक श्लोक का, और इसका अर्थ है गुरु वह जो शिष्य को मनुष्यत्व से दैवत्व की ओर ले जाता है, ह्यूमैनिटी टू डिविनिटी। क्या इससे बड़ा उत्तरदायित्व और किसी के पास होता है? किसी भी राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, सेनाध्यक्ष के पास इससे बड़ा उत्तरदायित्व हो सकता है कि जो आपके संरक्षण में आए हैं उन्हें मनुष्य तो बनाना ही है लेकिन वहां रुकना नहीं है। मनुष्य तो पहली आवश्यकता है लेकिन आपको आगे ले जाना है। आपके पास क्यों आया है? और आगे बढ़ाने के लिए, मनुष्यत्व से दैवत्व की ओर ले जाना है। ये अगर मेरा उत्तरदायित्व है तो मेरे जीवन का आचरण, मेरे लक्ष्य, मेरे मूल्य, मेरी कर्तव्य निष्ठा, मेरी कर्मठता, सब कुछ स्वयं ही निश्चित हो जाता है। इससे अधिक मुझे कुछ करने की आवश्यकता समझने की है ही नहीं, क्योंकि मैं ये भी जानता हूं अध्यापक के नाते कि जो मेरा आचरण होगा वो मेरा हर विद्यार्थी देख रहा होगा, जो मेरे दूसरों से संबंध होंगे उसको भी मेरा हर विद्यार्थी देख रहा होगा। मैं कैसे आता हूं, कैसे जाता हूं, कैसे समय पालन करता हूं, ये हर विद्यार्थी देख रहा हूं। मैंने पिछली बार भी यह घटना संभवतः बताई थी क्योंकि मुझे बहुत प्रभावित करती है और मैं बार बार दोहराने में हिचकता नहीं हूं कि यदि देश की कार्य संस्कृति को बदलना है तो कहाँ जाना होगा? स्कूलों में जाना होगा। यदि देश से उन चीजों को हटाना है जो कोरोना के समय में हमने देखा कि हमारे देश में फेक इंजेक्शंस बने, लोगों को 4 गुने 5 गुने दाम में दवाइयां मिली,
हमने वो सब काम किए जो ऐसे अवसर पर नहीं किए जाते थे, और जिन्होंने किए वे मेरे ही देश के नागरिक हैं, मेरे पढ़ाए हुए लोग, क्योंकि सब शिक्षित हैं, कोई अशिक्षित व्यक्ति नहीं है ब्लैक मार्केटिंग करने वाला या ऑक्सीजन कंसेंट्रेटर बेचने वाला, 5 गुने दाम पर बेचने वाला, वो कोई अशिक्षित व्यक्ति नहीं। ये शिक्षा का स्वरूप कहां से आ गया? हम तो वो थे कि जो मनुष्यत्व से दैवत्व की ओर ले जाने वाले थे, फिर कमी कहां रह गई? ऐसा क्यों हुआ कि कोई भी एक भी व्यक्ति इस देश में ऐसा निकला जो सैकड़ों लोगों को, आज मैंने पढ़ा एक माननीय संसद सदस्य को भी फेक टीका लगा हुआ, ये मुझे कष्ट देता है और आपको भी कष्ट देता हूं। आपके सामने जो विद्यार्थी आएंगे, जैसे आए हैं या आएंगे, उन्हें आप इस सबसे बचाएंगे या नहीं बचाएंगे? वही आपके लोगों में आया, वो कर्तव्य बोध के लिए ही लोगों बनता है, लोगों इसीलिए होता है कि हमें समय समय पर अपना कर्तव्य निर्धारण करता रहे, रास्ता बताता रहे। और ये अगर आप ये शब्द एनसीटी का कर ले, और अभी तक बदला तो नहीं गया, गुरु गुरुत्वबोधम, उस दिशा में आपको चलना है, जितना चल सकते हैं उतना चलिए, आवश्यकता नहीं। लोगों में 3 शब्द है, तो मुझे एक चीज और याद आई, मैंने पिछली बार भी आपसे श्री अरविंदो का जिक्र किया था, क्योंकि मुझे उनकी कुछ चीजें बहुत अच्छी लगती हैं और समझ में आ जाए तो और अच्छी लगती है, जितना अधिक समझेंगे उतना ही ज्यादा वे प्रभावित करती है। जैसे उनका कि 3 बातें हर एक अध्यापक को याद रखनी चाहिए। क्या है 3 बातें? जो थोड़ा सा चर्चा का विषय होगा, उन 3 में एक तो यही है कि जो बच्चा जानता है उससे आगे बढ़िए, तो इसमें वो सारे पक्ष आ जाते हैं, मातृभाषा की बात आ जाती है, उसका पर्यावरण की बात आती है, संस्कृत की बात आ जाती है। बच्चा जब स्कूल में आता है तो अध्यापक के पास ये कौशल होना चाहिए कि वो बच्चे को समझ सके, बच्चे को समझ सके। समझ सके का मतलब है उसके सामान्य चीजों को तो जाने ही, लेकिन उसकी वृत्तियों को जाने, उसकी प्रवृत्तियों को समझने लगे, उसकी इच्छाओं को जानना प्रारंभ करे। और ये आप सब लोगों को बीएड में हम पढ़ाते भी हैं, पढ़ाया भी गया होगा कि अब बहुत सी चीजें हैं कि साइकोलॉजी वगैरह सब में पढ़ाया जाता है, लेकिन पढ़ाए जाने के बाद वो कितना अंतरंग अंतःकरण में हमारे स्थापित होता है और कितना हमें प्रज्वलित करता है, हमें कितना उत्साहित करता है कि हाँ ये मैं जानता हूँ और ये मैं देखूंगा हर बच्चे। तो सबसे बड़ी बात यह है कि जब बच्चा आता है तो उसको सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि उसको अध्यापक कितना समझ लेता है और उसके बाद आगे बढ़ाता है। तो जो नियर टू फार हम सब लोग जानते हैं इसका अर्थ क्या है। दूसरा बहुत महत्वपूर्ण, माइंड मस्ट बी कंसल्टेड इन इट्स डेवलपमेंट। बच्चे से संपर्क स्थापित करिए, उसको जानिए कि वो किस दिशा में सोच रहा है और अपनी चीज को वहीं लाने का प्रयास करिए। यदि उसे पेड़ पौधे पसंद है, किसी विशेष वृक्ष में उसकी रुचि है, किसी पौधे में, किसी फूल में रुचि है, तो आपको ये देखना है कि इसके आधार पर आप उसके चितिज का विस्तार कितना कर सकते हैं। यही तो हमारा कर्तव्य है। जो बच्चा आता है इनोसेंट मासूम होता है, हम उसके चितिज का विस्तार करते जाते हैं और उसे वो बताने का प्रयास करते हैं कि वो उस चीज को समझता रहे। हम क्वांटम थ्योरी कक्षा 3 में नहीं पढ़ा सकते, न हमें पढ़ानी चाहिए, हालांकि ऐसे प्रयोग हुए, लेकिन हाँ सामान्य रूप से मैं ये कह सकता। आगे चलकर हम सब ये भी जानते हैं कि देर आर नो लिमिट्स टू लर्निंग, लेकिन देर आर स्टेजेस ऑफ मूविंग अहेड इन द लैडर ऑफ लर्निंग। ये सामान्य बात है, कोई बड़ी बात नहीं। तो माइंड मस्ट बी कंसल्टेड उन्होंने कहा था। और तीसरी बात जो उन्होंने कही थी वो थी, और बहुत समझने की है, कि नथिंग कैन बी टॉट। आप ट्रेनिंग कर सकते हैं, पशुओं की ट्रेनिंग भी कर देते हैं, घोड़े को नचा देते हैं, बेचारा नाचता है, बंदर नाचता है, वो सब अलग बात है, लेकिन टीचिंग और लर्निंग को बढ़ाने का काम ट्रेनिंग की तरह नहीं हो सकता। टीचिंग और ट्रेनिंग का अंतर आप सब लोग जानते हैं, ये मानकर चलता हूं। तो उन्होंने जो सेंटेंस कहा प्रोवोकेटिव सेंटेंस है, आपके विचारों को उद्वेलित कर देता है, नथिंग कैन बी टॉट, पढ़ाया कुछ भी नहीं जा सकता है। और इसकी समझ स्वामी विवेकानंद के उस वाक्य में आती है कि
मैनिफेस्टेशन ऑफ परफेक्शन ऑलरेडी इन मैन, मनुष्य के अंदर पूर्णत्व है, उस पूर्णत्व में से जितना भी बाहर निकाला जा सके वह उसमें अध्यापक सहायता करता है, कुछ नया नहीं देता, होता तो सब उसके अंदर ही। और ये चीजें इतनी सशक्त है जो भारतीय परंपरा के कुछ वाक्य और कुछ सूत्र कुछ दर्शन इतने सशक्त है कि विश्व उनको स्वीकार कर रहा है। हाँ, क्योंकि हम भी भूल गए और विश्व में उसे प्रचारित नहीं किया, इसलिए उसकी निरंतरता को हम नहीं समझ ना हम समझ रहे हैं ना हम समझा पा रहे हैं। जैसे पर मैनिफेस्टेशन ऑफ परफेक्शन ऑलरेडी इन मैन, इसका अनुवाद ही है करीब करीब यूनेस्को की ओर रिपोर्ट लर्निंग द ट्रेजर विद इन। यूनेस्को जब 21वीं शताब्दी की शिक्षा के संबंध में अपनी सारे विश्व में संपर्क करके उनके पास जाकर के बहुत बड़े विद्वानों की वो ग्रुप था जिसने ये रिपोर्ट बनाई थी, भारत के डॉक्टर करण सिंह उसके सदस्य थे, और आप जानते हैं भारत के महानतम विद्वानों में डॉक्टर करण सिंह आते हैं, फ्रांस के जैक डेलोस उसके अध्यक्ष थे। वो कुल मिलाकर के क्या कहते हैं, 21वीं शताब्दी में शिक्षा के लिए जो पुस्तक मूल पुस्तक बनी है वो कहती है लर्निंग द ट्रेजर विद इन, सब कुछ बच्चे के अंदर है, मुझे तुरंत दिखाई देते हैं दोनों वाक्य, नथिंग कैन बी टॉट एंड परफेक्शन ऑलरेडी इन मैन। इन चीजों को जोड़िए और उस निरंतरता को स्थापित करने का प्रयास कीजिए, तो गुणवत्ता अपने आप बढ़ेगी। गुणवत्ता केवल याद करके नहीं बढ़ेगी कि मैं अगर इतना याद कर लूं कि यूनेस्को ने रिपोर्ट बनाई है उन्होंने ऐसे से कहा, वो मेरा काम नहीं, मुझे तो उसको अपनी मूल संस्कृत से जोड़ना है। क्योंकि दुनिया में भी माना जाता है कि हर देश की शिक्षा व्यवस्था की जड़ें गहराई तक उसकी संस्कृति में जानी चाहिए। हम सब इससे परिचित हैं कि जब साम्राज्यवाद बढ़ा तो विशेष रूप से अंग्रेजों ने पुर्तगालियों ने हर जगह जाकर अपनी भाषा को सबसे पहले थोपा, क्योंकि भाषा के द्वारा ही अपने आधिपत्य को आप विस्तार दे सकते हैं, यही माना गया हमेशा। हमारे देश में जो हमारी संस्कृति थी, जो परंपरा थी ज्ञान अर्जन की, ज्ञान में शोध की, ज्ञान में संवर्धन की, ज्ञान के उपयोग की, उसको नष्ट करने के लिए और भारतीयों को भारत की संस्कृति से अलग करने के लिए भाषा सबसे पहले लाई गई। और यह सिद्ध किया गया कि आपकी भाषा निकृष्ट है, आपका साहित्य किसी लायक नहीं है, हमें देखिए हमने कितनी प्रगति की है, कितनी हमने विज्ञान में आविष्कार किए हैं, भाषा तो हमारी ही है, हम ही श्रेष्ठ हैं, और अगर आपको हमारे नजदीक आना है तो यही भाषा सीखनी पड़ेगी। और हमारी प्रवृत्तियां वही बन गई, जो पश्चिम का था वो हमें अच्छा लगने लगा, आज भी लगता जा रहा है, लेकिन अब समय आ गया है कि जो आपने कहा आप शोध की बात करें उस पर मैं थोड़ी बात करूंगा, अब आपको ये देखना है कि जो विश्व स्तर पर स्थापित है कि किसी भी देश में दूसरे देश के मॉडल के अनुसार शिक्षा नहीं दी जा सकती, दी जाए सरकारी आदेश और दी जाएगी, मगर वो वहां के लोगों का कल्याण नहीं करेगी। एक उदाहरण लीजिए, पाकिस्तान बना और उनके जो कायद आजम थे उन्होंने कहा पाकिस्तान की भाषा उर्दू होगी, उर्दू पाकिस्तान के किसी प्रांत की भाषा नहीं थी, उर्दू किसी प्रांत की संस्कृत को उस ढंग से प्रस्तुत नहीं करती थी जैसी वहां की स्थानीय क्षेत्रीय भाषाएं प्रस्तुत करती थी, और उसका परिणाम क्या हुआ, बांग्लादेश बन गया। मैं और किसी कारण नहीं जानता, मगर इस पर आप विचार कीजिए कि लोगों ने सब कुछ मान लिया, हर चीज मान ली, लेकिन भाषा से जुड़ नहीं हुआ, उसका कारण क्या था, भाषा से क्यों जुड़ा होता, क्यों संस्कृत से होता, विरासत से होता, ये चीजें कोई छोड़ने को तैयार नहीं। आज बांग्लादेश के राष्ट्रीय गीत के लेखक रविन्द्रनाथ टैगोर हैं, कितनी ही आपस में अविश्वास हो, दुर्भावना हो, कुछ भी हो, मगर जो साहित्य में मेरा है, जो संस्कृत में मेरा है, मैं उसका सम्मान करूंगा, उसे कोई मुझे दूर नहीं कर सकता। इसलिए इस चीज को अत्यंत महत्वपूर्ण ढंग से लेना चाहिए कि इन एजुकेशन इन एवरी कंट्री मस्ट बी रूटेड टू कल्चर कमिटेड टू प्रोग्रेस। श्री अरविंदो के आश्रम में, अरविंदो आश्रम पांडिचेरी में है, वहां पर शिक्षा के कई प्रयोग किए गए, अनेक प्रयोग, और बहुत ही दर्शन पर काम हुआ है। वहां एक सज्जन थे श्री किरी जोशी, जिसे मेरा विशेष परिचय था, और उन्होंने जब
आप में से कोई वहां जाएगा उस आश्रम में तो उनके बारे में जानकारी मिलेगी। गिरीश जोशी आईएएस ऑफिसर बने। साल भर बाद उन्होंने इस्तीफा दे दिया क्योंकि उन्हें लगा कि मुझे कुछ और करना है, मुझे अपने को समझना है, मुझे अंतर्मन में जाना है। हमारे यहाँ तो हम लोग अक्सर बात करते हैं कि बाह्य दुनिया को समझ लेना ही हमारी संस्कृति का आधार नहीं है। नो थाइसेल्फ, अपने को जानो, और अपने को जब जान लोगे तो बाह्य जगत और पूरे ब्रह्मांड की जानकारी से आप संतुष्ट हो जाएंगे। पश्चिम में इतना दबाव, इस पर इतना जोर नहीं दिया जाता। गिरीश जोशी ने सब छोड़ दिया और उन्होंने अपना सारा जीवन वहीं पर लगाया। उन्होंने कुछ पुस्तकें लिखी हैं। एक पुस्तक है गुड टीचर्स गुड पीपल्स, ये वहीं से छपी है पांडिचेरी से, मोटी सी पुस्तक है। और उस पुस्तक में उन्होंने कहा कि मूल्यों की शिक्षा देने के लिए, चरित्र निर्माण के लिए हमें उन सब लोगों के जीवन का अध्ययन करना चाहिए जिनके नाम इतिहास में अमर हुए हैं। जैसे उन्होंने क्रूसिफिकेशन पर एक किताब लिखी, करीब 70-80 पेज की पुस्तक लिखी। उन्होंने जीसस क्राइस्ट पे अलग से एक लिखी, बहुत सी पुस्तकें हैं उनकी 10-12। कृष्ण पे लिखे, कृष्ण पर एक पुस्तक लिखाई या लिखी। उन्होंने 3 बिंदु दिए हैं जिनमें सारी शिक्षा समाहित हो जाती है, और ये तीनों शब्द हैं जो मैं उन्हीं के उसमें दोहरा रहा हूं। 3 शब्द हैं कि सारी शिक्षा, व्यक्तित्व विकास, मनुष्यत्व से दैवत्व। जो भी मैंने अभी तक बोला है वो 3 शब्द आप याद करिए और इन पर आप चर्चा करिए, शोध करिए, समझने का प्रयास करिए। ये हैं इल्यूमिनेशन पहला, दूसरा हीरोइज्म। अब इसको हिंदी में जैसे भी कहना चाहें, हीरोइज्म को नायकत्व कह सकते हैं, इल्यूमिनेशन को प्रदीपन कह सकते हैं, और तीसरा है हार्मनी, सद्भाव, मतलब सहयोग, संभाव, सबको मिलाकर के एक शब्द है हार्मनी। अब ये शिक्षा के सारे तत्व इन 3 में कैसे समाहित हो जाते हैं? जो कुछ हम सीखते हैं, क्यों सीखते हैं? उपयोग करने के लिए सीखते हैं, सेवा करने के लिए सीखते हैं। जो हम सिखाते हैं बच्चे को, उसका जीवन अच्छा रहे, स्वीकार्य ढंग से वो समाज का सदस्य बने, समाज में योगदान करे, और जीवन के हर स्तर पर उसे लगे कि हाँ, मेरा जीवन ठीक है, मैं अपने कर्तव्य का पालन कर रहा हूँ, मैं सेवा भावना से कर रहा हूँ, मैं औरों की सहायता कर रहा हूँ, और ये चीजें उसके मन में बढ़ती रहे। तो ऐसे व्यक्ति जो होगा, जो मूल्यों का वो मानेगा, दूसरों के लिए कार्य करने के महत्व को जानेगा, समाज और प्रकृति के संबंधों को सुधारने में, बनाए रखने में अपना योगदान करेगा, उसको हम प्रबुद्ध व्यक्तित्व तो कहेंगे। शिक्षा का प्रमुख उद्देश्य है मनुष्य के अंदर इस प्रबुद्धत्व बुद्धत्व को जागृत कर दे। इसमें सारा कुछ आ जाता है। जब ये जागृत हो जाएगा तो सब कुछ हो जाएगा। और इसे निकलेगा क्या जब जागृत हो जाएगा? वो है नायकत्व। हर व्यक्ति कहीं पर भी कुछ भी कर रहा हो, कहीं ना कहीं उसमें लीडरशिप क्वालिटी तो होती है। कोई अगर सफाई भी कर रहा है तो उसके अंदर विचार तो चलता है कि मैं अच्छे ढंग से कैसे कर सकता हूं। ये मनुष्य की प्रवृत्ति है कि जहां पर है उसे आगे जाता है, उसमें सुधार करता है। हम लोगों ने जब रेडियो देखा था तो इतना बड़ा होता था। कंप्यूटर आप में से बहुत लोगों ने देखा होगा, पूरे कमरे में 1971 में जब मैंने इस्तेमाल करना प्रारंभ किया तो मेरे कमरे में 3 बड़ी बड़ी स्टील की अलमारियां आप रख दें तो उतना साइज उसका था जो जिस पर मैं करता। आज हम कहां से कहां पहुंच गए? क्यों? मनुष्य कभी शांत होकर नहीं बैठता, वो सुधार करता रहता है। यही सुधार यदि शिक्षा में हमने किया होता तो लेसन प्लान जो हम बनाते थे 1971 में, 70 में, 68 में, आज भी उसका स्वरूप वही नहीं होता। वहां पर हम थोड़ी कोताही कर गए, उस कोताही से हमें आगे बढ़ना है, और ये गुणवत्ता के लिए सबसे अच्छी बात। क्या हम वही करें? आज जब हम कहते हैं सृजनात्मकता, गुरुदेव टैगोर का कहा हुआ वाक्य मैं दोहरा रहा हूं कि बच्चे के विचारों की शक्ति को, संकल्प शक्ति को बढ़ाने का प्रयास होना चाहिए, और हमारी शिक्षा पद्धति उसको रोक देती है। बीएड की लेसन प्लान बनाते हैं तो कहते हैं इसके बाद ये स्टेप, इसके बाद ये स्टेप, इसके बाद ये स्टेप। मैं सोवियत संघ गया था, वहां से सीख कर आया कि मकारेंको की 3 वॉल्यूम है किताबों के।
उन्होंने एक वाक्य लिखा, एक ही वाक्य मैंने पकड़ा क्योंकि मैं ज्यादा तो उसमें प्रशिक्षित नहीं हूँ जो बीएड इवेंट में होता है। उन्होंने कहा, एवरी क्रिएटिव लेसन टेक्स शेप इन द क्लासरूम। ये वाक्य जो विद्यार्थी सुन रहे हैं, वो विशेष रूप से जिन्हें बीएड कर रहे हैं, वो सुने। हर सृजनात्मक पाठ की शक्ल कक्षा में भी निर्धारित होती है, पहले से पढ़कर आप नहीं कर सकते। जाइए, तैयारी करिए, सब करिए, मगर मान कर चलिए कि ऐसा नहीं है कि मुझे लगेगा कि मेरा सुपरवाइजर पीछे बैठा है और मैंने अगर पाठ पूरा नहीं किया तो मेरे अंक कट जाएंगे। नहीं, ये सुपरवाइजर को भी जानना चाहिए, विद्यार्थी को भी जानना चाहिए कि नहीं, ये तरीका नहीं है, अब तरीका बहुत कुछ बदल गया। हर पाठ कक्षा में विकसित होता है। क्यों? क्योंकि अगर मैं फिजिक्स का अध्यापक हूं तो मेरा दूसरा कर्तव्य भी है, मैं व्यक्तित्व निर्माण भी कर रहा हूं, मैं मनुष्य से देवत्व की बात भी कर रहा हूं। तो मैं जो भी पाठ पढ़ाऊंगा, मैं कहूंगा कि मैं इसमें कौन सा मानव मूल्य यहां बच्चे के सामने इंगित कर सकता हूं, सीधे तौर पर या परोक्ष रूप से, अपरोक्ष रूप से या परोक्ष रूप से, लेकिन मैं करूंगा जरूर, मैं कॉन्शियस रहूंगा। मेरे पास ऐसे एक उदाहरण है, एक विद्यार्थी बीएड के लिए गया तो उसको हम लोगों ने सिखाया था, ये सारा मेरे साथियों ने सिखाया था, मैं भी गया, पीछे बैठा था देखने को। तो उसने एक टेनिस की बॉल ली और नीचे डाली, यहां से डाली तो बॉल ऊपर आई, थोड़ा और ऊपर से डाली तो थोड़ा और ऊपर आई। बताओ ये बॉल ऊपर क्यों आ रही है? तो एक विद्यार्थी तो आनंद लेते हैं जब कोई ऐसा आता है, तो उन्होंने कहा, आपने कहा था हर चीज एक दूसरे को खींचती है। हाँ, कहा था। तो जब ये नीचे इसलिए गई कि पृथ्वी ने इसको खींचा, ऊपर इसलिए गई कि छत ने इसको खींचा, और सारे विद्यार्थी बड़ी जोर से हंसे। खैर, जो हमारे स्टूडेंट ट्रेनी थे उन्होंने दूसरा पूछा से। अब इस विद्यार्थी के बारे में मैंने जानकारी ली कि कैसा है, बहुत शैतानी करता है, बहुत क्लास में पढ़ाने नहीं देता है, हर अध्यापक इससे तंग रहता है। कुछ समय बाद कुछ अध्यापकों के सहयोग से, वो डेमोंस्ट्रेशन स्कूल होता है रीजनल कॉलेज में, वहां की घटना है, वो विद्यार्थी आईएस में आया। कहने का तात्पर्य है, अगर उस पाठ को ठीक से वहां उसे वहीं पर उससे बातचीत होती तो पाठ की दिशा बदल जाती, और वो दिशा बदल जाने पर क्या होता, उस बच्चे की जो संकल्प शक्ति है उसको दिशा मिल जाती। आपको ऐसे बहुत से विद्यार्थी मिलेंगे जिनको दिशा आपको देनी होगी और वो दिशा देने का प्रयास करना ही होगा। हीरोइज्म का मतलब वही मैं कह रहा था कि नायकत्व तो हर जगह होता है, और यदि व्यक्ति मानव मूल्यों से युक्त हो, उसकी पर्सनैलिटी में इल्यूमिनेशन हो, प्रदीपन हो चुका हो, उसके अंदर यह नायकत्व आ रहा है कि मैं औरों को रास्ता दिखाऊंगा, तो निश्चित रूप से उसका व्यवहार, उसका आचार विचार व्यवहार हार्मनी की श्रेणी में ही आएगा, सद्भाव में ही आएगा, वो सामाजिक सद्भाव बढ़ाएगा, हर प्रकार के विविधता को स्वीकारता में परिवर्तित करने के लिए वो सफल होगा। और आपको ऐसे बहुत से अध्यापक मिलेंगे जिनमें आपको तीनों गुण मिलेंगे, और हमारा कर्तव्य होता है कि अगर यही तीनों गुण हमने देखे हैं अपने अध्यापक में, तो बिना उनके कहे, बिना उनके पढ़ाए, मेरे अंदर भी धीरे धीरे प्रवाहित होते जाएं, और संभवतः होते ही जाते हैं। कुछ दिन पहले, तब मैं चाहूंगा कि आप सब लोग सुने, मैंने ये सुना, पंडित चंदूलाल मिश्रा ने कबीर का भजन है उनका, आपको उसे मिलता होगा, बहुत अच्छे ढंग से उसमें सब कुछ आ जाता है। सो गुरु सत्य कहावे, कोई नैनन अलख लगावे, डोलत डिगे न बोलत बिसरे, अस उपदेश सिखावे। उसके चेहरे से, उसकी आंखों से आपका नायकत्व जागृत हो जाता है, आपका बुद्धि तत्व प्रद्युत हो जाता है। इससे अच्छा और क्या कहा जा सकता है, कबीर कह गए। और वो विचलित नहीं होता है, कठिन से कठिन परिस्थिति में भी विचलित नहीं होता। मैं अक्सर ये बात कहता हूं कि भारत के अध्यापक अत्यंत कठिन परिस्थितियों में कार्य करते हैं। मुझसे एक बार भारत का अध्ययन कर गए एक विदेशी व्यक्ति ने, टोरंटो में यह प्रश्न पूछा,
बहुत बड़ी गैदरिंग थी, मैंने भाषण दिया, उसके बाद बहस हो रही थी, तो खड़े हुए, उन्होंने कहा भारत में सब कुछ अव्यवस्थित है, कुछ भी नहीं चल रहा है, इट इज अ सिस्टम विच विल कोलैप्स इन वन आर टू इयर्स। अब आप विदेश में हो और कोई ये कहे कि आपके सारी व्यवस्था चूर हो जाएगी, तो अपनी व्यवस्था की सारी खामियों को जानते हुए भी मैं उसे स्वीकार तो नहीं करूं। मैंने कहा आपने भारत को समझा नहीं, आप भारत में रहें, भारत की व्यवस्था कभी चरमराएगी नहीं, क्योंकि भारत के दूर दराज बहुत अलभ्य क्षेत्र में कार्य करने वाला अध्यापक भी जानता है कि वह एक दैवीय कार्य कर रहा है, वो कठिन से कठिन परिस्थितियों में भी कार्य कर लेता है और अपने पद से डोलता नहीं है। कितने ही लोग आपको बताएंगे कि पहले सरकारी स्कूलों में मिडिल स्कूलों के अध्यापक परीक्षा के 3 महीने पहले सारे बच्चों को स्कूल में इकट्ठा करते थे, दिन रात पढ़ाते थे, उन्हें कोई आदेश नहीं देता, वे अपना कर्तव्य मानते थे। तो मैंने कहा नहीं, हमारा ये कभी बिखरेगा नहीं। तो मैं जब इसको सुन रहा था तो मुझे वो चीजें याद आ रही थी कि कैसे लोगों को लगता है कि इंडियन सिस्टम ऑफ एजुकेशन इज इन वर्ज ऑफ कोलैप्स। कई बार हमें भी लगता है, हमें बड़ी कठिनाइयां लगती है, लेकिन हमारा विश्वास क्या है कि डोलत डिगे न बोलत विश्व, दम भूलता है अपने कर्तव्य पथ से, दिखता नहीं है, ज्ञान पथ से पीछे नहीं है, क्योंकि लगातार सीखता रहता है। यावत जीवेत अध्यते विप्रा, जब तक जीवन है तब तक समझदार व्यक्ति, विप्र का मतलब है जानकार, समझदार, ज्ञानवान पुरुष, वो सीखता रहता है। तो अगर वो सीखता रहता है, उसका व्यक्तित्व बढ़ता रहता है, उसकी उम्र ही नहीं बढ़ती है, ही इज कंटिन्यूअसली ग्रोइंग अप। उम्र बढ़ने में आप बूढ़े होते हैं, ग्रोइंग अप में आप बड़े होते जाते, इसलिए नहीं करेगा। तो मुझे ये मैं चाहूंगा आप सब लोग सुनिएगा, कर्म करे निष्कर्म रहे, कुछ ऐसी युक्ति बतावे और सदा विलास भोग में जोग जगावे, काया कष्ट नहीं देता लेकिन रास्ता ऐसा बता देता है कि आप स्वयं उसमें प्रयुक्त हो जाते हैं। वो अध्यापन नहीं करता, वो उस ट्रेजर में निकालने के रास्ते बता देता कि कैसे आप उसमें से, वो है तो तुम्हारे अंदर मगर मैं तुम्हें रास्ता बता देता हूँ। ये रास्ता बताने की बात बड़ी महत्वपूर्ण है। और सबसे एक थोड़ा सा अलग से मैं आपको दे रहा हूं कि ये जो हमारी बातें हैं, हमारी संस्कृति से जुड़ी चीजें हैं, और जो अभी तक मैंने इसलिए कही है कि नई शिक्षा नीति आपसे कहती है कि वो इस सिद्धांत को स्वीकार करती है कि मेरे देश की शिक्षा नीति, मेरे देश की शिक्षा की व्यवस्था की जड़ें गहराई तक मेरे देश की संस्कृति में, विरासत में और इतिहास में होनी चाहिए, और मुझे यह भी ज्ञात होना चाहिए कि जो पुरानी परंपराएं हैं उनमें कौन सा सहज है जो आगे रहेगा, आज भी उपयोगी है और भविष्य में भी रहेगा, ये मुझे जानना चाहिए। फिर जो भी ज्ञान विज्ञान बाहर से आता है, कहीं से भी आता है, उसे लेने के लिए भी मैं हमेशा तैयार रहूंगा। मैं अंग्रेजी की पुस्तक जरूर पढ़ूंगा, भले ही मैं हिंदी मीडियम में हूं, मैं अंग्रेजी में कमजोर नहीं हूंगा, और मैं इस पर भी अपनी बात कह सकता हूं। लेकिन अभी मैं वो कॉफी और नान का एक उदाहरण आपके सामने रखना चाहता था जो बहुत पहले उन्होंने दिया था, कॉफी और नान 1997 से 2006 तक सेक्रेटरी जनरल थे संयुक्त राष्ट्र संघ के, और बड़े विद्वान व्यक्ति थे, बड़े सम्मानित व्यक्ति थे। उन्होंने कहा एजुकेशन इज अ ह्यूमन राइट विद इमेंस पावर टू ट्रांसफॉर्म। आपने अपने लोगों में ट्रांसफॉर्म शब्द रखा है, इसलिए मैंने इसको लिखा हुआ रखा था, इमेंस पावर टू ट्रांसफॉर्म। अब जो मैंने थोड़ी देर पहले बात कही थी कि जो अस्वीकार, असामाजिक और आपराधिक प्रवृत्तियों का मैंने आपके सम्मुख वर्णन किया था, जो कोरोना के कष्टकर समय में उभरी थी और हमारे सामने दिखाई दी, जिससे हमें शर्म आती है, उसको हमें ट्रांसफॉर्म करना है। आपके लोगों का ट्रांसफॉर्म जो शब्द है वो यहां पर आए और आपका आत्मविश्वास बढ़े। एजुकेशन इज अ ह्यूमन राइट विद इमेंस पावर टू ट्रांसफॉर्म। आप बहुत बड़ा बदलाव कर सकते हैं, आपकी संख्या बढ़ रही है और ईश्वर करे और बढ़े, लेकिन जब संख्या बढ़े तो गुणवत्ता में कमजोरी ना आए, कर्मठता और प्रयास में कमजोरी नहीं आने पाती। हर व्यक्ति सक्रिय रहे, वही सदस्य रहे जो सक्रिय रहे और जो मान ले कि मैं भी बहुत बड़ा योगदान करता हूं। आगे कहता है,
on its foundation, यानी एजुकेशन की फाउंडेशन, ऑन इट्स फाउंडेशन रेस्ट द कॉर्नर स्टोन ऑफ फ्रीडम, डेमोक्रेसी एंड सस्टेनेबल ह्यूमन डेवलपमेंट। जितनी सशक्त शिक्षा व्यवस्था होगी उतना ही सशक्त होगी आपकी स्वतंत्रता, जनतंत्र और सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स, SDG 4। आजकल हर जगह चर्चा जाता है 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स विश्व भर के लोगों ने माने हैं, भारत ने भी माने हैं और 1930 तक 2030 तक बहुत कुछ करने की हमने वादे किए। लेकिन ये वादे पूरे केवल सरकार से नहीं होंगे, ये वादे आप जैसी संस्थाओं को बहुत सक्रिय भाग लेना पड़ेगा तब पूरे होंगे। और आप उस दिशा में, सही दिशा में बढ़ रहे हैं, बढ़ते रहिए, मगर इस बात को याद रखिए एजुकेशन इज अ ह्यूमन राइट विद इमेंस पावर टू ट्रांसफॉर्म। सबसे बड़ा परिवर्तन अगर कोई कर सकता है तो शिक्षा ही कर सकती है, शोध के द्वारा हो सकता है। और यही चीजें बार बार हमारी नई शिक्षा नीति में आई हैं, कई जगह हमने इनको देखा है। हमें बहुत सी चीजें कही जा सकती हैं, जब NCT में हम लोग थे तो भाई हीरोइज्म में हमें क्या चाहिए। कल मैं आपके लिए जब देख रहा था कि मैं क्या आपसे बात करूंगा तो मुझे लगा हमें सबसे पहले आपकी संस्था के लिए ही बोल रहा हूं मैं, कमिटमेंट चाहिए। दुनिया में कोई भी लेट आता हो कक्षा, मैं कभी कक्षा में 2 मिनट लेट नहीं जाऊं, इसके लिए कोई संसाधन नहीं चाहिए। दूसरी बात, मैं कक्षा में कभी बिना तैयारी के नहीं जाऊंगा। और आपको याद रहे इसलिए घटना बता देता हूं, इलाहाबाद विश्वविद्यालय में इलेक्ट्रॉनिक्स के एक बड़े नामी प्रोफेसर थे प्रोफेसर कृष्णा जी, BHU में भी कृष्णा जी थे, ये इलाहाबाद में थे और वह सारे गुण उनमें हमें दिखाई देते थे जो हमने आपको इल्यूमिनेशन, हीरोइज्म और हारमोनी में बताए। एक दिन हम लोग उनके साथ चाय पर बैठे हुए थे, हम तब रिसर्च करते थे तो कुछ बात हुई कक्षा में कैसे जाना चाहिए। प्रोफेसर साहब उस समय करीब 25 साल पढ़ा चुके थे, बड़े सम्मानीय व्यक्ति थे, उन्होंने जेब से कागज निकाला, कहा देखो आज मुझे BSC Part 1 में जाना था, सीनेट हॉल में मीटिंग थी, देर हो गई, तो कक्षा के बाहर खड़े होकर मैंने ये 6 पॉइंट नोट किए। अच्छा, ये तो हमें MSc इलेक्ट्रॉनिक्स में 2.5 घंटे वो बिना किसी कागज के पढ़ाते थे, और 2.5 घंटे में बिल्कुल ठीक से कह रहा हूं, और BSc में जाने के लिए उन्होंने नोट्स बनाए, क्यों? तो हम लोग अचंभा हुआ, बोले मेरे प्रोफेसर साहब ने, उनके प्रोफेसर हमने कहा था किसी भी कक्षा में बिना तैयारी किए बच्चा, और पहले जो पढ़ाया है उसको आधार मत बना। हम दंग रहे, लेकिन मैं आपको कहता हूं कि उसका प्रभाव हम जितने लोग वहां बोले उन पर जीवन पर्यंत प्रभाव उस वाक्य का पड़ा और पड़ता है। मेरा कमिटमेंट होना चाहिए कि मैं बिना पढ़े नहीं जाऊंगा, मैंने जितना पहले पढ़ाया था उसे मैं आगे पढ़ाऊंगा, उसमें परिवर्तन करूंगा, उसे बेहतर करूंगा। इसके लिए मुझे, यही मेरी स्वायत्तता है, मेरी स्वायत्तता ऑटोनॉमी, बाकी लोग जो भी करें लेकिन ये भी तो मेरी ऑटोनॉमी है। मैं अगर विप्र हूं, यदि मैं समझदार व्यक्ति हूं, अध्यापक हूं, हर अध्यापक विप्र है, एक बार अध्यापक बना तो उसकी जाति बदल जाती है, तुरंत विप्र हो जाता है, और सारे उस उम्र के बच्चे जो उसके सामने बैठे होते हैं उसके विद्यार्थी जैसे लगने लगते हैं, इसलिए उसे अध्ययन करना उसका कर्तव्य बन जाता है। और जब यह हो जाएगा, इतनी चीजें होने लगी, कमिटमेंट की बात हुई कि कॉम्पिटेंस, मेरी क्षमता कहीं थी, डोलत डिगे ना बोलत पिसरे, ऐसा ना हो कि कहीं पर मैं कमजोर पड़ जाऊं, कैपेसिटी कंसर्न, क्या मैं अपने विद्यार्थियों को केवल संख्या मानता हूं या मेरा उनसे जीवंत लगाव है या नहीं, करेक्शन, अगर मैं कहीं पर कुछ मुझसे त्रुटि होती है तो मेरे अंदर ये क्षमता होनी चाहिए कि मैं करूं। और मेरे देश की, मेरी संस्कृति की आवश्यकता है कोहेशन, रिस्पेक्ट फॉर डाइवर्सिटी। और हमारे यहां जो बात पहले कही गई थी, वसुधैव कुटुंबकम, जिसको कई लोग बिना जाने समझे हंसी में उड़ा देते हैं, उनको ये याद करना चाहिए कि हजारों वर्ष पहले लिखा गया ये श्लोक,
अयम निजः परो वेदि गणना लघ चेतसाम उदार चरिता नाम तु वसुदेव कुटुम्बकम। आज फिर सारे विश्व में दोहराया जा रहा है दूसरी भाषा में, लर्निंग टू लिव टुगेदर। जलोस कमीशन ने चार बताए थे, चार पिलर्स बताए थे, लर्निंग टू नो, लर्निंग टू डू, लर्निंग टू बी एंड लर्निंग टू लिव टुगेदर। 1996 में जब आया तब ये उतना प्रचलित नहीं हुआ, लेकिन आज विश्व में ये प्रचलित है और ये शिक्षा का सबसे बड़ा भाग है। अगर किसी व्यक्ति को वाकई में प्रदीपन मिलना है, प्रबुद्ध बनना है, तो सबसे पहले उसे जानना पड़ेगा कि इस विश्व में जितनी भी विविधताएं हैं उनकी स्वीकारता होनी चाहिए, और सबसे बड़ी बात है इसेंशियल यूनिटी ऑफ ऑल ह्यूमन बींग्स। जितने मनुष्य मात्र हैं, चाहे उनका रंग कोई भी हो, भाषा कोई हो, देश कोई हो, उनको मुझे अपना मानना है, उनके साथ रहना है, उनकी संस्कृति का आदर करना है, उनके सहयोग उसके उनके साथ सहयोग करना है, और यदि ऐसा मैं नहीं करूँगा तो मनुष्य का इस पृथ्वी पर रहना ही मुश्किल हो जाएगा। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स का उद्देश्य यही है कि मनुष्य और प्रकृति के बीच के संबंधों की समझ ना समझी में बदल गई। हम लगातार संग्रह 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 में लग गए और हम भारत की संस्कृति के उस वाक्य को भूल गए जो था अपरिग्रह। उस अपरिग्रह में यह था कि हम उतना ही लेंगे प्रकृति से जितनी हमारी आवश्यकता है, हम अनावश्यक संग्रहण नहीं करेंगे। और जब से अनावश्यक संग्रहण, ये वैश्वीकरण, मेटेरियलिस्टिक परस्यूट, भौतिकवाद बढ़ता गया, संग्रहण बढ़ता गया, प्रकृति के साथ अन्याय होता गया, और आज हम में से किसी को ये कहने में हिचक नहीं है कि सभी लोग ये सोचने लगे हैं, बड़े बड़े वैज्ञानिक ये कहने लगे हैं कि क्या मनुष्य इस पृथ्वी पर बचेगा या नहीं बचेगा, अब ये संभावना। और जिस ढंग से कंजम्पशन हो रहा है, जिस ढंग से लोग उपयोग कर उपभोग कर रहे हैं, उसके लिए वैज्ञानिकों ने ये बात बताई है कि अगर सारा विश्व अमेरिका के स्तर पर कंजप्शन करने लगे, हाइपोथेटिकल है, मान लीजिए सब उस स्तर पर रहने लगे, तो 5 पृथ्वी की आवश्यकता होगी, 5 प्लैनेट अर्थ विल बी नेसेसरी, और वो तो आपको मिलेंगे। अगर यूरोप के स्तर पर वैज्ञानिकों का एक अनुमान है, मेरा नहीं है, अगर यूरोप के स्तर पर सारे विश्व की जनसंख्या अपना जीवन निर्वाह करने लगे तो 3 प्लैनेट अर्थ की आवश्यकता होगी। हमने अपनी चीजों को इतना ज्यादा खराब कर दिया है, इसलिए जब तक इसका हम उद्धार नहीं करें चीजें बनेगी नहीं। तो उसी में तीसरा एलिमेंट आता है, हार्मनी वाला, सद्भाव, सद्भावना, एम्पैथी, कंपैशन, ये सब उसमें आता है। और वो अगर होगा तभी हम आत्मनियंत्रण में जाएंगे। जो बात कही जाती है ट्रेजर विद इन, अपने अंदर झांकना बहुत आवश्यक है, क्योंकि जब तक आप अंदर नहीं झांकेंगे तब तक आप दूसरे के कष्ट को नहीं समझ पाएंगे। तो ये कई शब्द मैंने लिखे थे जो बाद में और घटाए बढ़ाए जा सकते हैं। अब एक वाक्य मुख्य रूप से कुछ और कहना चाहूंगा, गुणवत्ता की बात की थी, गतिशीलता की बात की थी, और मैं अपनी, चूंकि मैं अब कोई बहुत विद्वता वाले लेक्चर नहीं देता हूं, मेरा इस स्थिति में एक कर्तव्य है कि मैं अपने अनुभवों का आपके साथ शेयर करूं। मुझे, मैंने शोध के स्थिति को देखा है, 1967 में मैंने अपना पीएचडी का शोध पूरा किया था, 1971 में मैं रीडर हुआ, और जब मैं अपने वहाँ भुवनेश्वर में मैं था और शाम के 6:30 बजे अपना फिजिक्स का काम कर रहा था, एक सज्जन ने मेरे पास आकर कहा, और मैं सब युवा अध्यापकों और उनके लिए कह रहा हूँ, उन्होंने कहा अब आपको क्या चाहिए, आप क्यों इतनी मेहनत कर रहे हैं, आपको पीएचडी हो गई है, आप रीडर हो गए, इस उम्र में कोई नहीं होता है, आपका परिवार ठीक है, सब कुछ है, अरे आप तो आराम करिए, आप क्या रखा। मुझे लगा ये तो बहुत बड़ी बात कर रहे हैं, लेकिन मेरे अध्यापकों ने जो मेरे अंदर उद्दीपन किया था उसमें सबसे बड़ा यही था, मिलता कुछ भी जाए ना मिले काम तो करते जाना। और आज मैं बड़ी विनम्रता से आपसे कहता हूं, मैंने उस दिन उनका उनकी बात नहीं मानी, और हाँ उस कमरे से हटकर मैं विश्वविद्यालय उत्कल यूनिवर्सिटी में जाने लगा,
और ईश्वर की कृपा से 3 साल बाद मैं अपने रिसर्च पेपर्स के आधार पर प्रोफेसर बना फिजिक्स में। मैं ये बात क्यों कह रहा हूं, आपको लगेगा मैं अपनी कहानी बता रहा हूं, लेकिन महत्वपूर्ण है बात। अलाहाबाद विश्वविद्यालय में उन्हीं प्रोफेसर कृष्णा जी के पास एक हमारे साथी प्रोफेसर विनोद प्रकाश, नाम ले रहा हूं मैं, जब शोध के लिए आए तो उन्होंने कहा तुम जरा ये माइक्रोवेव पे सारी ये किताबें पढ़ लो, ये जर्नल्स पढ़ लो और अपने नोट्स बनाते जाओ, तुम्हारा रिव्यू 6 महीने में हो जाएगा। बड़ी अच्छी बात है, किसी भी व्यक्ति को आप भी ऐसे कराते होंगे। विनोद प्रकाश ने वो अपना बनाना शुरू किया और वो कैसे पेपर लिखा जाता है ये भी सीखा और उन्होंने 6 महीने बाद एक करीब 70-80 पेज का रिव्यू बनाकर अपने प्रोफेसर साहब को दिया और उन्होंने कहा हाँ ठीक है अच्छा है। तो सीरियल में लिखा नंबर 1 इस जर्नल में भेजो, नंबर 2 इसमें भेजो, नंबर 3 इसमें। सिद्धांत यह था कि जो रिसर्च पेपर आपका पहला होगा वो आपके विषय के सर्वोत्कृष्ट जर्नल में भेजा जाना चाहिए, उसके बाद की कहानी जो भी हो उसके बाद आप देखिए सुधार करिए तो आपको सबसे अच्छे सुझाव मिलेंगे। विनोद प्रकाश ने प्रकाशन के लिए लिखा था, उन्होंने प्रारंभिक बनाया था, पहला है, मतलब जो व्यक्ति शोध करने आया है और जिसको कभी रिसर्च मेथोडोलॉजी पे कोई लेक्चर नहीं दिया गया था, वहां कोई ऐसी व्यवस्था नहीं थी साइंस में, कोई पेपर नहीं था, कोई पुस्तक नहीं, सब एक दूसरे से सीख लेते। वो पेपर भेजा गया और रिव्यूज ऑफ मॉडर्न फिजिक्स में, जिसमें बहुत समय के बाद 20 साल 25 साल बाद लोगों का वो छपता था, विनोद प्रकाश का वो पेपर छपा। बड़े रिसर्च बाद में उन्होंने बहुत किए लेकिन उनका बहुत महत्वपूर्ण पेपर हुआ। ये कहानी सुनाने का अर्थ यह है कि शोध क्यों किया जाना चाहिए इस पर पुनर्विचार होना चाहिए। शोध केवल PhD तक ही नहीं होता है, PhD तक का शोध इसलिए होता है कि आपके अंदर ज्ञानार्जन के लिए एक ऐसी प्रेरणा भर दे जिससे आप निकल ना पाए। लोग आपको भले ही कहें कि आप क्यों मेहनत करते हैं, मगर आप कह नहीं मैं उसके बिना रह नहीं सकता। क्या यह संभव है? यह संभव है, आज भी हो सकता है। मैं अपना शोध करूंगा इसलिए करूंगा कि शोध के क्षेत्र में मेरी स्थापना हो, मुझे यश मिले। रूपम देही जयम देही यशो देही दुष्यति, मेरा स्वरूप अच्छा बने, मेरी व्यक्तित्व का स्वरूप अच्छा बने, उसकी चर्चा हो, मुझे सफलता मिले, यश मिले, ये मांगने में मुझे कोई हर्ज नहीं है। लेकिन मैं इसलिए पेपर लिखूं और भेज दूं किसी को जो पैसे लेकर छापता है कि मेरी संख्या बढ़ जाए, यह स्वीकार स्थिति नहीं। और आपका जो शोध का केंद्र आपने बनाया है उसमें विचार करिए और ये कहिए कि हम शोध की दृष्टि बदल दें। और जब आप बदल देंगे, गुणवत्ता पर आ जाएंगे, तो उन संस्थाओं को भी बदलना पड़ेगा जिन्होंने ये नियम बनाए हैं कि 5 पर्चे छाप लिए तो 6 हो गए तो ज्यादा हो गए, गुणवत्ता कहीं पर भी हो। इससे बहुत हानि हुई है, संख्याएं बढ़ने से नहीं गुणवत्ता बढ़ने से देश का कल्याण होता है, देश की बौद्धिक संपदा बढ़ती है, देश के लोगों में सोचने की क्षमता बढ़ती है, इनोवेशन की क्षमता बढ़ती है। और जो शोध होता है भले ही वो कहीं पर भी हो, मैंने फिजिक्स में शोध किया था और वहां पर जो मैंने सीखा है उसने मुझे शिक्षा में आने पर यहां भी सहायता की, ऐसे और भी कई लोग होंगे। थोड़ा सा मैं शोध के बारे में, मैं समझता हूँ अभी 7-8-10 मिनट और है। हमारी शिक्षा नीति में एक वाक्य है कि नॉलेज क्रिएशन एंड रिसर्च आर क्रिटिकल इन द ग्रोइंग एंड सस्टेनिंग ए लार्ज एंड वाइब्रेंट इकोनॉमी। जो एक अर्थशास्त्र है उसके लिए क्या चाहिए? ज्ञान संपदा के आधार पर ही आपकी अर्थ संपदा पनपेगी। 1950 के पहले कई विद्वानों के नाम से कहा जाता है, उन्होंने कहा फ्यूचर एम्पायर शैल बी एम्पायर्स ऑफ नॉलेज, भविष्य के साम्राज्य ज्ञान के साम्राज्य होंगे। जिसके पास समझ ज्यादा होगी, ज्ञान शक्ति अधिक होगी, बौद्धिक संपदा ज्यादा होगी, कॉग्निटिव कैपिटल ज्यादा होगी, वह दुनिया पर अग्रणी राष्ट्र बनेगा। और हमारी क्षमता है, ये हमने सिद्ध कर दिया जब नासा में 1960 के आसपास नेशनल एरोनॉटिकल एंड स्पेस एजेंसी में हमारे देश के पढ़े लिखे बच्चे गए, उनसे देश का सम्मान बढ़ा, वे ज्ञान में किसी से कम नहीं थे।
सिलिकॉन वैली बनी तो इंडियंस हैव टेकन ओवर द सिलिकॉन वैली, या सिलिकॉन वैली चल नहीं सकती भारतीयों के, तो ज्ञान संपदा में हम पीछे नहीं है। लेकिन हम कमी हमारे कहां पर है, कमी हमारी यह है कि हमारे स्कूल देश में 25-30% से अधिक स्कूल ऐसे नहीं है जिनको वाकई में माना जाए कि स्कूल होने लायक है। अधिकांश सरकारी स्कूलों में हर प्रकार की कमियां है, निजी स्कूलों का उद्देश्य ही अलग है। तो अगर 30% के करीब अच्छे स्कूलों से हमारे बच्चे दुनिया में नाम कर सकते हैं, इतनी कॉग्निटिव कैपिटल हमारी हो सकती है, तो कल्पना कीजिए कि अगर हमारे 70% लोग स्कूल अच्छी स्थिति में आ जाए, जहां उचित अध्यापक छात्र अनुपात में अध्यापक हो, सारे अध्यापक नियमित हों, वातावरण अच्छा हो, अध्यापक प्रसन्न हो, अपने कर्तव्य से परिचित हो, तो निश्चित आप मानेंगे कि सब कुछ बदल जाएगा, हमारी ज्ञान संपदा कितने गुना अधिक बढ़ जाएगी। ये आवश्यक है, इस पर विचार युवा लोगों को करना चाहिए और जितना संभव करिए। ये कहते हैं, नॉलेज क्रिएशन एंड रिसर्च आर क्रिटिकल इन ग्रोइंग एंड सस्टेनिंग ए लार्ज वाइब्रेंट इकोनॉमी, अपलिफ्टिंग सोसाइटी एंड कंटिन्यूसली इंस्पायरिंग ए नेशन टू अचीव ग्रेटर हाइट्स। जो कुछ भी किया जा सकता है वो सब कुछ इसी पर आधारित है कि नॉलेज कितनी आप पैदा करते हैं। यू क्रिएट न्यू नॉलेज, जनरेट न्यू नॉलेज एंड यू नो द टेक्निक टू यूटिलाइज न्यू नॉलेज, आप उसको उपयोग कितना कर सकते हैं। और इसमें इन्होंने आगे और भी बहुत सी बातें लिखी हैं, लेकिन हमारी शिक्षा नीति ने यह भी कहा है कि रिसर्च में हमारा हम केवल GDP का 0.69-0.70 खर्च करते हैं, जबकि अमेरिका में 4.3% है, इसराइल में 4.2% है। आप समझ सकते हैं कितना बड़ा अंतर है। लेकिन मैं जो आपको बात कहना चाहता हूं वो ये है कि रिसर्च के प्रति हमारा दृष्टिकोण क्या बदल सकता है या नहीं बदल सकता है। मेरे हिसाब से बदलना चाहिए, और उसके लिए एक मेरे पास वो है छोटा सा, ये आइंस्टीन का एक कोटेशन है, एक और हमारे साइंस के बहुत बड़ा नाम है शोपेनहावर। आइंस्टाइन रिसर्च पर कहीं भाषण दे रहे थे तो उन्होंने शोपेनहावर को कोट किया और क्या कहा कि कोई व्यक्ति शोध क्यों करता है। उस जमाने में यूजीसी के रेगुलेशंस वगैरह नहीं थे, API भी नहीं था, दुनिया में कहीं नहीं था, आज भी नहीं। भाई शोध करते क्यों है, ज्ञानार्जन के लिए करते हैं, उच्च उपाधि के लिए करते हैं, लेकिन उसका सार्थ तो क्या है। वो है, वो कोटेशन में पढ़ता हूं और इसको अपनी पुस्तक में लिखा है एस चंद्रशेखर, उनकी एक किताब है ट्रूथ ब्यूटी एंड गुडनेस, नोबेल लॉरिएट एस चंद्रशेखर, पुस्तक है ट्रूथ ब्यूटी एंड गुडनेस, पुरानी पुस्तक है। वो कहते हैं, अब इन्होंने साइंस के लोग थे इसलिए कोई भी है किस पे भी लागू, द साइंटिस्ट डज नॉट स्टडी नेचर बिकॉज इट इज यूजफुल टू डू सो। देखिए, केवल इसलिए शोध नहीं करता कि उसे मुझे कुछ फायदा होगा। आज दुनिया में 85% रिसर्च पर खर्चा फार्मास्यूटिकल कंपनीज करती हैं, जिससे कि अगर वो जल्दी से उनका टीका या कोई दवाई बन जाए तो मार्केट वो कैप्चर कर ले। ये एक दृष्टिकोण है, लेकिन जो इंटेलेक्चुअल दृष्टिकोण है वो क्या है, साइंटिस्ट डज नॉट स्टडी नेचर बिकॉज इट इज यूजफुल टू डू सो, ही स्टडीज इट बिकॉज ही टेक्स प्लेजर इन इट, उसे उसमें आनंद आता है, एंड ही टेक्स प्लेजर इन इट बिकॉज इट इज ब्यूटिफुल। किसी बात इस पर एक दिन बात करिए कि क्या यह संभव है आज के समय में, और अगर मुझे ट्रांसफॉर्म करना है जो मेरा लोगो है तो क्या अलभ्य है, ये संभव नहीं है क्या, क्या जो मैं रिसर्च कर रहा हूं उससे मुझे आनंद मिलता है या नहीं मिलता है। डू आई फील ए सेंस ऑफ ब्यूटी व्हेन आई पब्लिश ए पेपर एंड आई फील सो हैप्पी, यस दिस आई हैव मेड सम कंट्रीब्यूशन, आई हैव जनरेटेड सम नॉलेज, I have not repeated something which earlier has been done and which is not an addition to knowledge. A true researcher is one who adds to the knowledge. दुनिया में सभ्यता बढ़ी कैसे है? इसी ढंग से बढ़ी है कि जो कुछ है उसमें मैं संतुष्ट नहीं हूं। बया का घोसला आज भी वैसा ही बनता है जैसा 100 साल पहले 200 साल पहले बनता था, मगर मनुष्य का मकान आज वैसा नहीं बनता है जैसा 40 साल पहले बनता था या 20 साल पहले बनता था। We have capacity to think, reflect,
एंड कंसिडर एंड एनालाइज अवर ओन, हम अपना ही क्रिटिसिज्म कर सकते हैं, करना चाहिए हमें, लेकिन हम करते नहीं हैं। अब एक आगे कहते हैं, ही स्टडीज इट बिकॉज ही टेक्स प्लेजर इन इट एंड ही टेक्स प्लेजर इन इट बिकॉज इट इज ब्यूटीफुल। अब अगला देखें, इफ नेचर वर नॉट ब्यूटीफुल, हर शोध करने वाले को प्रकृति में अपने आसपास चिड़ियों की चहक में, पत्तियों के घुमाव में, पत्तियों की संरचना में, फूलों में, हर जगह सुंदरता दिखाई देगी और वो उसका ध्यान आकर्षित करेगी। अगर नहीं करती है तो इसका मतलब है कि वो शोधकर्ता नहीं है। इस पर जरा देखिएगा, इफ नेचर वर नॉट ब्यूटीफुल इट वुड नॉट बी वर्थ नोइंग, अगर प्रकृति सुंदर न होती तो जानने के कोई तुक नहीं था, इट इज नॉट वर्थ नोइंग इट। और अगर ऐसा होता, लाइफ वुड नॉट हैव बीन वर्थ लिविंग, तो जीवन जीने लायक नहीं होता। अगर प्रकृति की सुंदरता न होती, मनुष्य के अंदर मस्तिष्क न होता उसको समझ पाने का, उसके सार तत्व को, उसके जितने भी उसके सार तत्व छुपे हुए हैं, जितना कुछ अंदर है वो समझने की इच्छा ललक न होती और उसमें उस समझने की प्रक्रिया में सुंदरता न दिखाई दे रही होती, तो जीवन जीने लायक ही नहीं होता, आवश्यकता ही नहीं होती उसकी। और आगे कहते हैं, आई मीन इंटीमेट ब्यूटी, the intimate beauty which comes from the harmonious order of its parts, प्रकृति के विभिन्न अवयवों में जो हार्मनी पैदा हो और कैसे एक दूसरे से जुड़े हुए हो। पिछली बार मैंने शायद बताया होगा कि तक्षशिला में शिष्य जीवक ने आचार्य भदन से कहा, मेरा अध्ययन पूरा हो गया है, अब मैं जाना चाहता हूं, लोगों की सेवा करूंगा, जो ज्ञान मुझे मिला है उसे सेवा करने दीजिए, मुझे गुरु दक्षिणा बताइए। तो गुरु दक्षिणा यह है कि तुम ऐसी कोई पेड़ पौधा पत्ती फूल लेकर आओ जिसका प्रकृति जिसका मनुष्य के कल्याण में उपयोग ना होता। वे गए, उन्होंने अध्ययन किया होगा, कितना किया कैसे किया नहीं जानता, लेकिन आकर कहा, गुरुदेव मुझे ऐसा कुछ भी नहीं मिला, जो मुझे मिला उसका उपयोग कहीं कहीं है और मैं उपयोग कर सकता हूँ। उन्होंने कहा, अब तुम समझ गए हो, अब तुम्हारी शिक्षा पूर्ण हुई, अब तुम जाओ। जब कभी इवोल्यूशन पर चर्चा हो तो इसको भी देखिएगा कि इसका क्या अर्थ है, और इसकी इसी चीज को उसी पुस्तक में उन्होंने ये भी जिक्र किया है कि प्रसिद्ध पोएट शेली अंग्रेजी के बहुत बड़े होते हैं, उन्होंने कहीं लिखा, और ये क्या लिखा है जो हमारी संस्कृति में भी है, अगर मुझे सिर्फ अंग्रेजी पढ़ी हो और मैं वो शैली को ही पढ़ूं तो मेरे दिमाग में नहीं आएगा, लेकिन अगर मैं भारतीय संस्कृत से परिचित हूं तो मैं कहूंगा, जो मैं इस कविता को इस, उनकी दो लाइनें हैं, लाइनें क्या हैं, ब्यूटी इज ट्रुथ, ट्रुथ ब्यूटी, ब्यूटी इज ट्रुथ, ट्रुथ ब्यूटी एंड दैट इज ऑल, और कुछ नहीं है, जो कुछ है सत्य की खोज है और उसमें सुंदरता की खोज है। दिस इज ऑल यू नीड टू नो ऑन अर्थ, नथिंग मोर, इतना ही जानना है दुनिया में और कुछ नहीं जानना है। और हमने अपनी सभ्यता में इसको कैसे कहा, ट्रुथ ब्यूटी एंड गुडनेस, सत्यम शिवम सुंदर, इससे बड़ा कोई लोगो नहीं है। किसी भी क्षेत्र में जाइए, ये एक यूनिवर्सल लोग है। अगर यही हमारी पहुंच हो, इसी को हम चारों तरफ ले जाएं, तो निश्चित रूप से बहुत कुछ और किया जा सकता है और आगे बढ़ा जा सकता है। अगर अब समय तो खत्म हो गया होगा ना, शोध की बात हो रही है, एक और मैं पढ़ देता हूं, बहुत अच्छा है, अब वो आइंस्टीन का ही है। देखिए, समय हो गया आपका? नहीं सर, अभी और समय आप ले सकते हैं, थोड़ा विलंब से शुरू हुआ हम लोगों का। अच्छा, तो चलिए, तो एक मैं आपको और बताता हूँ जो मुझे लगता है कि शोध पर चर्चा करने के लिए आवश्यक हो सकता है। बाय पेनफुल एक्सपीरियंस वी हैव लर्न्ड दैट रेशनल थिंकिंग डज नॉट सफाइस टू सॉल्व द प्रॉब्लम्स ऑफ अवर सोशल लाइफ। केवल मशीनी तौर पर, गणित के आधार पर सोचकर हम समाज की समस्याओं का समाधान नहीं कर सकते हैं, और क्यों, पेनिट्रेटिंग रिसर्च एंड कीन साइंटिफिक वर्क हैव ऑफन हैड ट्रेजिक इंप्लिकेशंस फॉर मैनकाइंड। जो
शोध बिना इन तथ्यों के जिनका पहले मैंने जिक्र किया है किया जाता है, उससे कई बार बड़े दुर्भाग्यपूर्ण परिणाम भी निकलते हैं और ऐसी चीजें पैदा होती हैं जो भले ही हमें लगे कि वो हमारी ड्रजरी कम कर रही है, हमें सुविधाएं प्रदान कर रही है, लेकिन सामाजिक दृष्टि से उनके उनका प्रभाव बहुत सही नहीं पड़ता है और आगे चल करके लंबा है। इसका अर्थ यही निकलता है कि जब भी कोई परिवर्तन होता है, और ये एक टोरंटो यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर माइकल फुलान है, उन्होंने एजुकेशन चेंज पर बहुत काम किया था, 90s में मैंने उनका काम पढ़ा था, और उनकी एक पुस्तक है मीनिंग ऑफ एजुकेशन चेंज, उसमें उन्होंने कहा तीन वाक्य हैं, चेंज इज एवरीवेयर, दूसरा प्रोग्रेस इज नॉट एवरी चेंज इज कपल्ड विद प्रोग्रेस, हर परिवर्तन प्रगति का द्योतक नहीं होता है। हुआ क्या, पश्चिम की सभ्यता से हम इतने आक्रांत रहे हैं कि जो कुछ वहां हुआ हमने ले लिया। दो उदाहरण, केमिकल फर्टिलाइजर्स हमने आंख मूंद कर इस्तेमाल किए, 10-20 साल बाद पता लगा आत्मघाती थी। प्लास्टिक आया, हमने जम करके प्लास्टिक का इस्तेमाल किया और आज भी कर रहे हैं क्योंकि अब पीछे जाने में मुश्किल हो रही। ट्रैक्टर आया और ट्रैक्टर से कितनी सुविधा हो गई, गोवंश खत्म हो गया, अब मिलता समस्याएं पैदा हो गई। कई जगह कई बार ये देखना पड़ता है कि मेरे देश के लिए क्या आवश्यक है, क्या उपयोगी है। गांधी यही करते रहे और इस देश को अगर दो लोगों ने सबसे अधिक समझा है तो उनके नाम है स्वामी विवेकानंद, आधुनिक संदर्भ की बात कर रहा हूं, और महात्मा गांधी। कैसे सीखा, स्वामी विवेकानंद परिभ्राजक उसमें हर चलते रहते थे, जैसा उनके परंपरा में थे, हर एक के साथ बैठ जाते थे, जूते ठीक करने वाले के साथ भी बैठ जाते थे, बड़े से बड़े विद्वान के साथ, महाराजा के साथ, सब क्या जाते थे। उन्होंने भारत को समझा और वो उनके लेखन में परिलक्षित होता है। गांधी जी जब भारत 2015 में आए तो गोपाल कृष्ण गोखले से उन्होंने कहा कि मेरा काम दक्षिण अफ्रीका में समाप्त हो गया है, अब मैं भारत में काम करना चाहता हूं। तो कल्पना कीजिए उस गुरुत्व की जो गोपाल कृष्ण गोखले ने एक गुरु के रूप में गांधी जी जो उस समय तक अंतरराष्ट्रीय स्तर पर स्थापित हो चुके थे उनसे गोपाल कृष्ण गोखले ने कहा अभी आप भारत में काम करने के लिए तैयार नहीं, यू आर नॉट रेडी। गांधी ने कहा क्या करना है, एक वर्ष भारत का भ्रमण करो, भारत के लोगों को समझो, भारत की सभ्यता को जानो, भारत की संपदा को जानो, भारत की प्रकृति को जानो और प्रकृति के वरदानों को जानो, फिर देखो उनका उपयोग दुरुपयोग कैसे हो रहा है, कहाँ हो रहा है। तुमने वहां चंपारण में देख लिया है लेकिन अभी बहुत कुछ तुम्हें देखना बाकी। गांधी जी ने एक साल एक शिष्य की तरह वो बात मानी और उस बात को मानकर सारे देश का भ्रमण किया, न बड़े बड़े भाषण दिए न कोई मीटिंग्स की। इन्होंने देश को समझा था और ये जो समझ है यही समझ हमें आवश्यक है। जहां पर भी आप काम कर रहे हैं वहां पर देखिए कि आप वहां की स्थानीयता को समझ रहे हैं नहीं, और परिवर्तन क्या विश्लेषण करने की क्षमता का विकास आपके विद्यार्थियों में हो रहा है या नहीं, वो बहुत आवश्यक। हर परिवर्तन प्रगति का द्योतक नहीं होता है और हमने बहुत से ऐसे परिवर्तन स्वीकार किए हैं। अब हमारी शिक्षा नीति कहती क्रिटिकल थिंकिंग, बार बार कहा जाता है, बार बार मैं भी ये बात दोहराता हूं कि पावर ऑफ आइडियाज एंड पावर ऑफ इमेजिनेशन को इम्पीड नहीं करना चाहिए। अटल टिंकरिंग लैब जो बनी है उसका सिद्धांत यही है कि अगर कोई बच्चा प्रयोग करना चाहता है तो उसको प्रयोग करने की इजाजत दीजिए, उसकी सहायता कीजिए, उसको सुविधा कीजिए, उससे कुछ निकले या ना निकले कोई आवश्यक नहीं। कितने ही बड़े बड़े वैज्ञानिकों ने जीवन लगा दिया 10 साल 15 साल 20 साल और किसी को अंत में सफलता नहीं मिली, कितनों को नहीं मिली होगी, मगर यह विज्ञान की आवश्यकता है, ज्ञान सृजन की आवश्यकता है और इसको तो किसी ढंग से आगे करना ही पड़ेगा। मैं समझता हूं मैं जितनी बातें कह सकता था उतनी बातें मैंने कही हैं आपको। 20वीं शताब्दी परिवर्तन की शताब्दी कही जाती है और मैं जब बोलता हूं तो कहता हूं कि जो 21वीं शताब्दी है वो परिवर्तन की गति की शताब्दी है।
इसीलिए लर्निंग टू लर्न का सिद्धांत जो है वो बार बार दोहराया जाता है। अब आप उस तरह नहीं रह सकते जैसे टाइपराइटर पर एक बार सीख लेते तो 40 वर्ष उसी टाइपराइटर का इस्तेमाल करते थे। अब कंप्यूटर सीखने वाले हर व्यक्ति को जानना चाहिए कि पता नहीं साल भर बाद क्या आएगा और क्या क्या उसमें और नया सीखना पड़ेगा। कोई दूसरा रास्ता नहीं है। लर्निंग टू लर्न को अंतर्निहित करना पड़ेगा, लर्निंग टू लिव टुगेदर को अंतर्निहित करना पड़ेगा, लाइफ लॉन्ग लर्निंग को निहित करना पड़ेगा। और सबसे बड़ी बात है, एजुकेशन विदाउट कैरेक्टर बिल्डिंग हैज नो मीनिंग एंड नो पर्सन हु इज नॉट कॉन्फिडेंट ऑफ हिज कैरेक्टर कैन प्रिपेयर पीपल विद कैरेक्टर। जिसका अपना आचरण सही होगा वो नहीं कर पाएगा, ये संभव नहीं होगा। इसलिए मैं आप लोगों को यही कहना चाहता हूँ, मैंने कुछ बातें क्रिटिकल कही हैं लेकिन अंत में मैं एक वो छोटा सा लाइन कह देता हूँ जो शायद आपको भी याद रह जाए। अपने को अपनी आलोचना करना सीखिए, दूसरों की आलोचना के बजाय किसी सार्थक कार्य में लगाइए। और इसको यो कहा है किसी ने कि हरदम तलाशे गैर में रहता है याद, कहीं मिलिए किसी से किसी तीसरे की बात करके बड़ा आनंद आता है, आलोचना करके बहुत आनंद आता है। हरदम तलाशे गैर में रहता है आदमी, डरता है कहीं खुद से मुलाकात ना हो जाए। अगर मैं अपने बारे में सोचने लगूं तो मुझे वो सब दिखाई दे जाएगा कि मैंने क्या क्या गलत किया है। तो हर आदमी डरता है, दूसरे की आलोचना करता है, वो समाप्त होनी चाहिए। भारत के भविष्य का निर्माण टीचर एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस में हो रहा है। गुनार मेडल की किताब एशियन ड्रामा में ये बात 50 साल पहले लिखी गई थी, इसको स्वीकार करिए। और भारत का जो स्वरूप 15 साल बाद होगा, जिसमें आपकी नई पीढ़ियां होंगी, वो आपके द्वारा निर्मित होगा। आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं, आप लोग इतनी तेजी से प्रेरित कर रहे हैं, करते रहिए। मुझे जब भी संभव होगा मैं समय देता रहूंगा आपको। बहुत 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 धन्यवाद सर। आपका आज का यह व्याख्यान हम सभी जितने भी स्टेक होल्डर्स जुड़े हुए हैं हमारे इस परिवार से, उसके उनके लिए ज्ञानवर्धक है, प्रेरणादायक है और जीवन को दिशा दिखाने वाला है। हमारा चाहे व्यावसायिक जीवन हो या ही हम कहें सामाजिक जीवन, इन सारे पक्षों के लिए इसमें हमको बहुत कुछ मिला है आज के व्याख्यान में। जो मूल बात सर हम समझ पाए, जो मंतव्य जो आपने दिया है, मनुष्यत्व से देवत्व की ओर जाने का कार्य करना ये शिक्षक का पहला कर्म है उनके सामने जो भी विद्यार्थी हैं। और तीन बातें सर जिनको आपने बहुत अच्छे से समझाया और रखा हम सबके सामने, इल्यूमिनेशन, प्रतित्व, हीरोइज्म, नायकत्व और हार्मनी, सद्भाव, जिसमें कंपैशन की बात आती है, ये इतने बड़े पक्ष हैं। सर आप मूल शिक्षा के लिए बहुत समय से काम कर रहे हैं, बहुत पुस्तकें लिखी हैं, बहुत आर्टिकल आपके आ चुके हैं, लेकिन फिर भी आप अपने व्याख्यानों में कुछ नया लेकर के आते हैं, नए तरीके से कहते हैं सर, जिससे कि हमारे विद्यार्थी ये महसूस करते हैं कि हमको सर को सुनकर के जैसे लग रहा है बहुत ही व्यवहारिक और बहुत ही उपयोगी व्याख्यान। यूनेस्को की रिपोर्ट की सर चर्चा आई, लर्निंग द ट्रेजर विद इन, और उसका जो संदर्भ है हमारे वसुधैव कुटुंबकम, जो हमारी सनातन ज्ञान की परंपरा है, उसी से कहीं ना कहीं इसका आधार उसी से संबंधित है। ये बातें बहुत से विद्यार्थियों के लिए नई हैं आज के, जो अभी हाल ही में हमारे शिक्षक शिक्षा पाठ्यक्रमों से जुड़े हुए हैं। और एक बात सर जो हमेशा से आप कहते हैं कि किसी भी देश में या समाज में अगर सबसे बड़ा परिवर्तन अगर करना चाहते हैं तो वह केवल शिक्षा द्वारा ही संभव है। और ये सर आप कहते ही नहीं हैं, आपने शिक्षा नीति के निर्माण में, देश की नई शिक्षा नीति के निर्माण में आपने अथक परिश्रम करके अपने अनुभवों को, अपने ज्ञान को लिपिबद्ध किया है, जिसको हमारी पूरी इस एकेडमिया ने पढ़ा है और हम सब महसूस करते हैं सर। और एक चिंता सर आपने रखी कि हम सभी का स्मृति भ्रंश किया गया, हमको ये बताया गया कि हम कमतर हैं, हमारा ज्ञान जो है उतना समृद्ध नहीं है और हम मान लिए, इससे हमें बाहर निकलना होगा। हमारी ज्ञान परंपरा बहुत ही समृद्ध रही है, आपने श्री अरविंदो का कई बार जिक्र किया, कई दृष्टांत आए,
गुरुदेव का भी जिक्र आया, रविन्द्रनाथ टैगोर का। क्रिएटिविटी हम लोग पढ़ते पढ़ाते हैं, कितनी बार उनकी चर्चा करते हैं, बहुत कम, बाहरी संदर्भ उठाते हैं हम लोग। तो हम अगर देखें, गांधी को पढ़ें, अरविंदो को पढ़ें, स्वामी विवेकानंद को समझें, और ऐसे जो भी भारतीय चिंतक हैं, नायक हैं, वो हमें बहुत बड़ा रास्ता दिखाते हैं। एजुकेशन इज ए ह्यूमन राइट, ये बात सर आपने फिर से एक बार हम सबको समझाई है, और निश्चित रूप से आप बार बार हम सभी युवाओं को कहीं ना कहीं रिमाइंड कराते हैं, याद कराते हैं कि आप अपने पथ को पहचान कर सही पथ पे चलते रहें। और केवल चलना ही नहीं है, गतिशीलता ही नहीं है जीवन के लिए सबसे महत्वपूर्ण पहलू, गुणवत्ता को बार बार आपने आज समझाया है, गुणवत्ता बहुत ही जरूरी है, और गुणवत्ता बिना शोध के, बिना रिसर्च के नहीं आ सकती। इस पहलू को आज आपने विशेष रूप से सर हम सबको समझाया है। सबसे पहले हमें शोध की दृष्टि बदलने के लिए शोध करना होगा। देखिए मूल बात आपने कही, हमें शोध करने के लिए शोध नहीं करना है, हमें संख्या दिखाने के लिए शोध नहीं करना है, हम कम शोध करें, क्योंकि सर समाज को अगर हम देखें प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से कौन लीड कर रहा है पूरी दुनिया में, हम सब समझते हैं सर शोधकर्ता ही लीड करते हैं, रिसर्चर्स साइंटिस्ट ही लीड करते हैं, समस्याओं के समाधान खोज करके वो लाते हैं और देते हैं समाज के नीति निर्धारकों को, समाज के नेतृत्वकर्ताओं को, लीजिए साहब। तो ये बात बड़े सुंदर तरीके से उदाहरणों के माध्यम से हमारे सबके सामने आपने रखी है, और हम सब इस ग्रुप में एक सामूहिक रूप से जो प्रयास कर रहे हैं, और अपनी संस्थाओं में जो हमारे संस्था के दायित्व हैं, जिस रूप में हम लोग हैं, शिक्षक हैं किसी विद्यालय में तो वहां पर एक्शन रिसर्च के रूप में, या किसी विश्वविद्यालय में, कॉलेज में, टीचर एजुकेशन इंस्टीट्यूट में हम लोग शिक्षक प्रशिक्षक हैं, इस बात को ध्यान देंगे और इस दिशा में कार्य करेंगे। स्कूल की गुणवत्ता पर चिंता आपके आर्टिकल्स में भी आती है सर, और आज आपने भी रखी कि बहुत कम स्कूल हैं, संख्या का प्रतिशत बहुत कम है जो जिन्हें हम कह सकते हैं क्वालिटी स्कूल्स की श्रेणी में रख सकते हैं। एक बात सर जो आपने रखी कि शोध करने में कंपनियां बहुत आगे हैं, तो कंपनियां शोध कर रही हैं, आप मत करिए संस्था के रूप में, क्योंकि चीजों को कमर्शियलाइज करने उनके उनके मंतव्य अलग है, उनका इंटेंट अलग है, तो कर रहे हैं, किसी को किसी ने रोका तो है नहीं, हम ना करें तो ये हमारी कमी है। शोधकर्ता के गुण क्या होने चाहिए, सही मतलब क्या है ट्रांसफॉर्म का हमारे लोगों में, या वाकई में एक शिक्षा व्यवस्था में ट्रांसफॉर्मेशन कैसा होना चाहिए, यह बात भी आपने बहुत सुंदर तरीके से कही है। ब्यूटी इज ट्रुथ, ट्रुथ इज ब्यूटी, दिस इज ऑल, सब समाहित है। तो इन चीजों को समझना हम सबकी जिम्मेदारी है। अगर वाकई में हम मशीन बन करके मशीनी तरीके से समस्याओं के समाधान खोजेंगे, तो वो समस्या के समाधान या तो कारगर नहीं होंगे, कारगर दिखते भी हैं तो कुछ समय बाद वो उनमें सस्टेनेबिलिटी नहीं होगी, जिसकी बात पर आपने रखी। पर्यावरण संकट, जिसमें संसाधनों का दुरुपयोग, मूल्य संकट, जिसके लिए आप हमेशा मूल शिक्षा की बात करते हैं, समाधान सुझाते हैं और लिखते हैं सर, केवल आप सुझाव नहीं देते, हम सब जानते हैं, जो भी आपको सुनते हैं, जो भी आपको पढ़ते हैं, संग्रह से अपरिग्रह की ओर बढ़ना होगा, ये प्रवृत्ति हमारे लिए समस्या का कारण बन रही है। तो बहुत बहुत जैसे कहते हैं कि हमारे, अगर हम व्यक्तिगत रूप से मैं अपनी बात कहूं, हमारे ज्ञान पक्ष को, हमारे भाव पक्ष को और हमारे क्रिया पक्ष को, तीनों पक्षों को आपके इस व्याख्यान ने प्रभावित किया है, और निश्चित रूप से जो कमिटमेंट की बात आपने बार बार हाईलाइट की शिक्षक के लिए, हम सब शिक्षक अपनी कक्षाओं में ये कमिटमेंट बहुत ही आवश्यक है, बिना तैयारी के हम लोग ना जाएं, क्योंकि बहुत महत्वपूर्ण कार्य कर रहे हैं हम लोग करेक्टर बिल्डिंग कर रहे हैं, किसी एक विषय की शैक्षिक उपलब्धि के लिए हम उनको आगे बढ़ा रहे हैं, अगर ये सोच करके जाएंगे तो फिर ये बहुत हल्का लक्ष्य है। इस बात को सर ने आज बहुत प्रबलता के साथ, प्रमुखता के साथ हम सबको दिया है, ये मंत्र कि हाथ में लीजिए आप लोग, कमिटमेंट, बिना कमिटमेंट के आप काम मत कीजिए। तो ये बात
बहुत अपील की है मुझे व्यक्तिगत रूप से और सारे विद्यार्थियों को, हम सभी ध्यान रखते हैं कुछ लोग। अंत में सर ने इस बात को कहा कि सेंचुरी की अगर हम नीड कहें, लर्निंग टू लर्न, हमें सीखते रहना होगा, ये पुराना समय नहीं है, हम सूचना प्रौद्योगिकी के युग में हैं, चुनौतियां समस्याएं बहुत तेजी से परिवर्तन होते हैं अब, ऐसे में लर्निंग टू लर्न ये बहुत बड़ी स्किल है, नॉलेज है, कैपेसिटी है, इसको जिस रूप में आप देखें। और जो चार पिलर्स हैं हमारे यूनेस्को की रिपोर्ट में, लर्निंग द ट्रेजर विदिन में, उनको भी सर ने हमारे सामने रखा। इन सब बातों को निष्कर्ष रूप में अगर हम कहें तो वही बात जो सर ने शुरू में कही, अगर हम जीवन में लागू कर पाए, आप सभी नए विद्यार्थी हैं, आप अपने अध्ययन में इस चीज को अभी से अगर लागू कर देंगे और भविष्य में जब आप शिक्षक बनेंगे तो आप समझ लीजिए क्रांतिकारी बदलाव ला सकते हैं। और आज का व्याख्यान इस मंच पर कराने के पीछे यही उद्देश्य है कि आप ऐसे ऐसे ख्यातिलब्ध, ऐसे विद्वान, ऐसे कर्मवीर, ऐसे ज्ञानवीर हमारे शिक्षाविद को सुने, शिक्षक को सुने, आपको अगर थोड़ी सी प्रेरणा मिल जाती है, आप थोड़ा सा बदलाव अपने जीवन में ले आते हैं, तो ये भारत के लिए बहुत बड़ा योगदान होगा। आप सभी की ओर से ये बदलाव ला करके लागू करते हैं, मनुष्यत्व से देवत्व की ओर ले जाने का जो सर ने बात शुरू में कही वाक्य, हम सब प्रयास करें। सर हम आश्वस्त करते हैं आपको कि हमारा समूह पूरी कोशिश करता है और भविष्य में करेगा कि हम गुणवत्ता बनाए रखें और गतिशीलता भी बनाए रखें, भले ही हम कार्य करें। हमको सर बहुत लोगों का आशीर्वाद इसी रूप में मिलता है जैसे सर आप आते हैं, और उस आशीर्वाद से, मार्गदर्शन से हम अपनी योजनाएं बनाते हैं और सेवाएं, सेवा वर्ड हमने जानबूझ किया है, हम लेक्चर ऑन डिमांड सर्विस उन सारे बच्चों के लिए सर इसीलिए करते हैं कि उनको उनके संस्थाओं में जो चीजें नई कठिनाई है उनको हम दुरुस्त कर सकें। अंत में सर मैं व्यक्तिगत अपनी ओर से, अपने समूचे परिवार की ओर से, हमारा ये परिवार जिसमें बहुत सारे लोग देश भर से जुड़े हैं, व्याख्यान सुन रहे हैं, और हमारी जो एक टीम है इन कार्यक्रमों को संचालित करने वाली, उन सब टीम मेंबर्स की ओर से जिन्होंने आज जिनका लोगो भी आप बना, एक हमारी प्रोडक्शन टीम है जो लोगो बनाने में काम कर रही थी इनपुट लेकर के, उन सबकी ओर से आपका हृदय से धन्यवाद ज्ञापित करती है और आपके चरणों में प्रणाम निवेदित करते हुए आज के कार्यक्रम को समाप्त करने की आपसे अनुमति चाहता हूं। भविष्य में सर आपका आशीर्वाद। चलिए आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं, आप अपना कार्य खूब तेजी से करें और उसमें प्रसन्न रहें, यही मैं कहना चाहूंगा। चलिए करिए। जो उत्साह इस समय पैदा किया है आपने समूह सिंह को, उसके लिए बधाई, लेकिन ये बढ़ता रहे, कम ना होने पाए, यही मैं कह सकता हूँ। चलिए ऑल द बेस्ट, खुश रहिए। क्या हुआ हाँ ठीक है, समस्या है और मैं क्षमा प्रार्थी हूँ। और अब तो आ रहा है, आपने जो उत्साह पैदा किया है उसको कम मत होने दीजिएगा, उसको बढ़ाते रहिए। आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं और आप सफल हो, इसी इच्छा के साथ आप सबको बहुत बहुत शुभकामनाएं। ठीक, धन्यवाद सर, धन्यवाद। ठीक है।